نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة الملك مکی سورت دو رکوعات 30 آیات ترتیب کے اعتبار سے 67 نمبر پر آنے والی پہلا ہی فقرہ تبارک الذی بیدہ الملک اس حوالے سے اس کا نام سورہ ملک. اگر ہم سورتوں کا گروپ دیکھیں تو اب یہاں سے چھواں گروپ ہمارا سورہ التحریم پر مکمل ہوا. یہاں سے آخری اور ساتواں گروپ سورتوں کا شروع ہوتا ہے. اس میں ایک طویل مواد مکی سورتوں کا اور پھر آخر میں دو مدنی سورتیں معوذتین سورہ ناس اور سورہ فلق. یہ وہ ساتواں گروپ ہے جو اب آخری گروپ ہے. قرآن کی سات ہی منزلیں سات ہی گروپس اور سب سے پہلی سورت سبع من المثانی سات دہرائی جانے والی آیات. سورہ الملک کی فضیلت کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس کو باقاعدگی سے رات کو سونے سے پہلے پڑھتا ہے وہ اس کے عذاب قبر کی نجات کا ذریعہ بنے گی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی سنت بھی یہ تھی کہ آپ سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کرتے تھے. اگر سورہ ملک حفظ کر لی جائے تو اس سے بھی زیادہ ایک عمدہ طریقہ یہ کہ اس کو اگر ہم عشاء کی نماز میں پڑھیں, کیونکہ حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے نا کہ بہتر کیا ہے کہ عشاء کی نماز رات کا آخری عمل ہو, سونے سے پہلے آخری عمل. اور ہمیں یہ بھی حدیث سے پتا چلتا ہے کہ قرآن کی تلاوت کا اجر سب سے زیادہ نماز کے حالت میں جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو اس کا اجر سب سے زیادہ ہے. سورہ ملک عذاب قبر سے نجات کا ذریعہ بنیادی طور پر اس لیے کہ اس میں جو مضمون ہے وہ فکر آخرت ہے. فکر آخرت اور اپنے سفر عدم کی تیاری, جنت اور جہنم کے جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کی فکر, یہ اس کا بنیادی مضمون ہے. تو ظاہر ہے جو شخص ان تمام تصورات کو رات کو دہرا کے سوئے گا انشاءاللہ اس کا آنے والا کل اس کے گزرے ہوئے کل سے بہتر ہو جائے گا اور یہ عذاب قبر کی نجات کا انشاءاللہ ضرور ذریعہ بنے گا. فکر آخرت, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عقیدہ آخرت کو راسخ کیا ہے قرآن میں بارہا مختلف انداز میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں دنیا کی حقیقت کے حوالے سے فرمایا انما اموالکم و اولادکم فتنہ, یہ تمہارے دنیا کے مال اور تمہاری اولادیں جو ہیں یہ تو آزمائش ہیں, یہ تو فتنہ ہے. اور پھر کیا ہے, المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات, ان کو کیا بنا لو گے, مالوں کو اپنی اولادوں کو اپنے بیٹوں کو اپنی تمام دنیا کی ان محبوب چیزوں کو اپنے لیے باقیات الصالحات بنا دو. لیکن دنیا کی ترجیحات کیسی ہیں, انسانوں کی ترجیحات کیا ہیں؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَبَلْ تُقْسِرُونَ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى, تم ویسے کیا کرتے ہو کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت زیادہ ابدی اور قائم رہنے والی. اور اللہ نے قرآن ہی میں فرمایا قل متاع الدنیا قلیل, یہ جو دنیا کی متاع اور دنیا کے فائدے یہ بہت تھوڑے ہیں, یہ بہت عارضی ہیں, یہ بہت چھوٹے ہیں, اس ابدی کے مقابلے میں بہت حقیر. دنیا کتنی حقیر اور کتنی ادنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک یہ دنیا کی زندگی ایک مکھی یا مچھر کے پر سے بھی حقیر ہے. اور آپ ایک مردہ بکری کے بچے کے پاس سے گزرے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جتنا غیر اہم یہ مردہ بکری کا بچہ اپنے مالک کے نزدیک ہے اس سے کہیں زیادہ غیر اہم اللہ کے نزدیک یہ دنیا کی زندگی ہے. اور وہ مثال آپ نے جو تشبیہ دے کر بتائی, آپ نے فرمایا دنیا کی زندگی کا مقابلہ آخرت کی زندگی کے مقابلے میں بالکل ویسے ہے جیسے تم میں سے کوئی سمندر میں اگر اپنی انگلی ڈبو کے نکالتا ہے تو جو انگلی پر لگنے والے پانی کی مثال سمندر کے پانی کے مقابلے میں ہے وہی دنیا کی زندگی کی مثال آخرت کے مقابلے میں ہے.
दुनिया की जिंदगी की हकीकत तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स अपनी सारी जिंदगी भी अगर सजदे में पड़ा रहे तो कयामत के दिन अपने उस अमल को हकीर समझेगा। आपने फरमाया ऐ लोगो, दुनिया से न चिमटो, ये दारुल अमल है, यहां हिसाब नहीं, वहां हिसाब है, वहां अमल नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सवाल किया ज्यादा होशियार और अक्लमंद कौन है, और फिर जवाब में आपने फरमाया वो शख्स जो मौत को ज्यादा याद करता है और मौत के बाद की तैयारी करता है। फरमाया गया ऐसे शख्स को दुनिया की इज्जत भी हासिल होगी और आखिरत का इकराम भी हासिल होगा। एक और जगह पर आपने फरमाया होशियार, समझदार, सियाना वो शख्स है जो अपने नफ्स को काबू में रखता है, सेल्फ कंट्रोल करता है, अपने नफ्स को काबू में रखता है और मौत के बाद की तैयारी करता है। दुनिया की जिंदगी, यहां की खुशियां, यहां की नेमतों की अहमियत आखिरत और जन्नत की नेमतों के मुकाबले में, और यहां के गमों, दुखों, परेशानियों और यहां के फिक्रों की का तकाबला जहन्नम के दुखों, गमों और परेशानियों के मुकाबले में, वो एक तवील हदीस है जिसका मफहूम अगर मैं आपके साथ शेयर करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स जो दुनिया में नेमतों से माला माल रहा था, उसको किसी तकलीफ ने दुनिया की जिंदगी में नहीं छुआ था, नेमतों से माला माल रहा, उसको जब जहन्नम के एक ही हौज में पहला गोता देकर निकालने के बाद पूछा जाएगा बता तू किस हाल में रहा, तो वो कहेगा मैं, मुझे तो कभी किसी नेमत ने छुआ ही नहीं। ये दुनिया की नेमतों की हकीकत है कि उस जहन्नम में जाने के बाद ये सारी दुनिया की नेमतें जो है वो इंसान भूल जाएगा, फरामोश कर देगा, और वो उस जहन्नम के अजाब की शिद्दत। फिर इसके मुकाबले में आपने फरमाया कि एक शख्स जो दुनिया में बड़ा महरूम था, दुखों तकलीफों से वो इतनी बुरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालत बताई कि सारी जिंदगी कूलों के बल घिसट के उसने जिंदगी गुजारी, उसको जब जन्नत के पहले हौज में एक गोता देकर पूछा जाएगा बता तू किस हाल में रहा, तो वो कहेगा मैं, मुझे तो कभी किसी तकलीफ ने छुआ ही नहीं। अल्लाह सुभाना ताला हमें हुब्बे दुनिया और दुनिया की महबूब चीजों की मोहब्बत से गनी कर दे, बेपरवाह कर दे। अल्लाह अपनी अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमा दे, और अल्लाह यहाँ के छोटे छोटे गम, यहाँ के आरजी हकीर गमों से हमें बेफिक्र करके, बेपरवाह करके हमें उस बड़े फिक्र फिक्र आखरत से आशना कर दे। सूरा मुल्क फिक्र आखरत का जज्बा पैदा करती है और जहन्नुम के नजारे दिखाकर अकीदा आखरत को मजबूत करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत बुजुर्ग और बरतर है वो जिसके हाथ में कायनात की सल्तनत है और वो हर चीज पर कुदरत रखता है, जिसने मौत और जिंदगी को ईजाद किया है। क्यों ईजाद किया? लिया ब्लूवकुम अयुकुम अहसनु अमला। ये दुनिया इम्तिहान का है, यहां पर अल्लाह ये देखता है कि अहसन अमल, ईमान लाने के बाद अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में अहसन अमल कौन करता है, और वो जबरदस्त भी है और दरगुजर करने वाला भी, जिसने तय बतय सात आसमान बनाए। तुम रहमान की तखलीक में किसी किस्म की बेरबती नहीं पाओगे, फिर पलट कर देखो कहीं तुम्हें कोई खलल नजर आता है, बार बार निगाह दौड़ाओ, तुम्हारी निगाह थक के ना मुराद पलटेगी। हमने तुम्हारे करीब के आसमान को अजीम शान चरागों से आरास्ता किया और उन्हें शयातीन को मार भगाने का जरिया बना दिया, इन शयातीन के लिए भड़कती हुई आग हमने मुहैया कर रखी है। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्ना। जिन लोगों ने अपने रब से कुफर किया है उनके लिए जहन्नुम का अजाब है और वो बड़ा ही बुरा ठिकाना है। जब वो उसमें फेंके जाएंगे तो उसके धाड़ने की हौलनाक आवाजें सुनेंगे और वो जोश खा रही होगी, शिद्दत गजब से फटी जा रही होगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। रब्बना सिर्फ अन्ना अजाब जहन्नुम। हर बार जब कोई अम्बो इसमें डाला जाएगा उसके कारिंदे इन लोगों से पूछेंगे, जहन्नुम के दारोगा जहन्नमियों से पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई खबरदार करने वाला नहीं आया था? कोई तुम्हें कुरान पढ़ाने वाला, कोई कुरान की तालीमात, जहन्नुम के नजारे, कोई तुमने सुना और पढ़ा ही नहीं था? मतलब जन्नत जहन्नुम के दारोगा भी ये कॉम्प्रीहेंड ही नहीं करेंगे कि अगर किसी को जहन्नुम के नजारे दिखाए गए, जहन्नुम में जाने वाले अमल बताए गए और उनको सिखाया गया, तो उसके बावजूद वो दीदा दानिस्ता वो अमल करके उस आग में गिरने का बंदोबस्त करके आएंगे।
वो जवाब देंगे, हाँ खबरदार करने वाले हमारे पास आए थे मगर हमने इनकार कर दिया था और कहा था अल्लाह ने कुछ भी नाजिल नहीं किया, तुम बड़े गुमराही में पड़े हो। और वो कहेंगे काश हम सुनते, जहन्नमी कहेंगे, क्या कहेंगे, कौलू लौ कुन्ना नस्माऊ, काश हम कुरान और हदीस की तालीमात को सुनते। आज जो लोग दीन की महफिलों में जाने से इनकार करते हैं, हदीस और कुरान की महफिलों को सुनने से इनकार करते हैं, वहां जाके क्या करना है, सब कुछ तो हमें पता है, हमें पता है झूठ नहीं बोलना, हमें पता है शराब नहीं पीनी, हमें पता है बेहयाई नहीं करनी, हमें पता है कि ज़कात देनी है, सब कुछ तो हमें पता है, और फिर कुरान की महफिलों में जाने से इनकार करते। एक ही बात होती है, वो ही बातें दोबारा घुमा घुमा के होती है, सब कुछ हमें पता है। वो कहेंगे काश हम सुन लेते, कुरान को सुन लेते, अल्लाह के रब पसंद जिंदगी के तरीके को सुन लेते। और सुनने के बाद क्या करते, सुनने वाले कहेंगे औनाकिलू, वो जो हमें अल्लाह ने अपने करम से फजल से तौफीक से हमें बिठा के सुनाया था, हमें हालात दिए थे। और जैसे आज के इतने मुश्किल हालात में भी आप देखें, ये अल्लाह का करम है कि वो हम सबको सुनने सुनाने सीखने सिखाने की तौफीक दे रहे। वो जो अल्लाह ने हमें सुनवा दिया था, सब कुछ पढ़वा दिया था, समझा दिया था, काश हम उस वक्त होश के नाखून लेते, काश हम अकल करके उनको अपनी जिंदगी में शामिल कर लेते। लौ कुन्ना नस्माऊ औ नाकिलू मा कुन्ना फी असहाबे सईर, हम जलने वालों में ना होते। कुरान को सुनना और अकल करके होश करके होशमंदी का तकाजा अपना कर उस पर अमल करना, ये हसरत बन जाएगी जहन्नमियों की, अल्लाह हमें इनमें ना बनाना। इस तरह वो अपने कसूर का खुद एतराफ करेंगे। लानत है इन दोस्तियों पर, जो लोग बेदेखे अपने रब से डरते हैं, यकीनन उनके लिए बख्शिश है और बहुत बड़ा अजर है। तुम खास चुपके से बात करो या ऊंची आवाज से, अल्लाह के लिए बराबर है, वो दिलों का हाल भी जानता है। क्या वही नहीं जानेगा जिसने पैदा किया, हालांकि वो बारीक भी है और बाखबर भी। वही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को ताबे कर रखा है, चलो इसकी छाती पर, खाओ खुदा का रिज़्क, उसी के हजूर तुम्हें जिंदा होकर जाना है। क्या तुम मुझसे बेखौफ हो कि जो आसमान में है वो तुम्हें जमीन में धंसा दे और यकायक ये जमीन हचकोले खाने लगे? क्या तुम मुझसे बेखौफ हो कि वो जो आसमान है तुम पर, जो आसमान में है वो तुम पर पथराव वाली हवा भेज दे, फिर तुम्हें मालूम हो जाए कि मेरी तंबीह कैसी होती है? इनसे पहले गुजरे वे लोग झुटला चुके हैं, फिर देख लो मेरी गिरफ्त कैसी सख्ती। क्या ये लोग अपने ऊपर उड़ने वाले परिंदों को पर फैलाए और सुकेड़ते नहीं देखते? रहमान के सिवा कोई नहीं जो उन्हें थामे हुए है, वही हर चीज का निगेबान है। बताओ आखिर वो कौन सा लश्कर तुम्हारे पास है जो रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद कर सकता है? हकीकत यह है कि मुनकरीन धोखे में पड़े हैं। या फिर बताओ कौन है जो तुम्हें रिस्क दे सकता है अगर रहमान अपना रिस्क रोक ले? दरअसल ये लोग सरकशी और हक से गुरेज पर अड़े हैं। भला सोचो, जो शख्स मुंह उंधाए चल रहा है वो ज्यादा सही राह पाने वाला है या जो सर उठाए सीधा एक हमवार सड़क पर, कौन सी सड़क, सराते मुस्तकीम पर चल रहा है? उनसे कहो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, तुम्हें सुनने देखने की ताकतें दी, सोचने समझने वाले दिल दिए, मगर तुम कम ही शुक्र करते हो। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा व जालनी शकूरा। उनसे कहो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें जमीन में फैलाया और उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे। ये कहते हैं अगर तुम सच्चे हो तो बताओ ये वादा कब पूरा होगा? कहो इसका इल्म तो अल्लाह के पास है, मैं तो बस साफ साफ खबरदार कर देने वाला हूँ। फिर जब ये उस चीज को करीब से देख लेंगे तो उन सब लोगों के चेहरे बिगड़ जाएंगे जिन्होंने इनकार किया। उस वक्त उनसे कहा जाएगा यही है वो चीज जिसके लिए तुम तकाजा कर रहे थे। उनसे कहो कभी तुमने ये सोचा कि अल्लाह हाँ मुझे और मेरे साथियों को हलाक कर दे या हम पर रहम करे? काफरों को दर्दनाक अजाब से कौन बचाएगा? उनसे कहो वो बड़ा रहीम है, उसी पर हम ईमान लाए हैं और उसी पर हमारा भरोसा है। अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि सरीह गुमराही में कौन पड़ा है। उनसे कहो कभी तुमने सोचा कि अगर तुम्हारे कुओं का पानी जमीन में उतर जाए तो कौन है जो इस पानी की बहती हुई सूतें तुम्हें निकाल कर ला देगा? अल्लाह सुभाना ताला कारी कुरान को अपनी जात पर उसकी डिपेंडेंस का एहसास दिला रहा है कि तुम मुझ पर कितने डिपेंडेंट हो, ताकि डिपेंडेंस का एहसास करके इंसान अपने इख्तियार अमल से दस्तबरदार हो जाए। और अल्लाह का तरीका है कि जब कोई बात समझाना चाहता है तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, अल्लाह सुभाना ताला कभी हमें हमारी जात की मिसालें, कभी हमें कायनात इर्द गिर्द जो माहौल है इसकी मिसालें, कभी माजी की मिसालें, और कभी अल्लाह सुभाना ताला मुस्तकबिल की जन्नत और जहन्नम की रुदात देकर बात समझाता है। सूरह
मुल्क में सारे अंदाज जो हैं उससे अल्लाह सुभाना ताला ने कारिये कुरान के दिल में अकीदा आखरत को रासिक किया, फिक्र आखरत को उजागर किया। ये पढ़ के जब हम रात को सोएंगे कि जहन्नुम जो है वो चीखेगी और धाड़ेगी और हौलनाक आवाजों से अपने जहन्नमियों को पुकारेगी, ये पढ़ के सोने के बाद दिल में फिक्र आखरत जरूर पैदा होगी। अल्लाह हमें तर्जुमा समझ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सदकुल्लाहुल अजीम। सूरा अल कलम मक्की सूरत, दो रकुआत, 52 आयात, तरतीब के एतबार से 68 नंबर पर आने वाली सूरत है। इसका नाम सूरा कलम के शुरू ही में अल्लाह सुबहाना ताला ने इस कलम की कसम खाई है। इसे हरूफ मुकत्तात के हवाले से सूरा नून भी कहा जाता है और अगर नजूली एतबार से देखें तो ये दूसरे नंबर पर आने वाली वकी है। सबसे पहले सूरा अलक की वो इब्तदाई आयात और फिर उसके बाद दूसरी वकी सूरा नून या सूरा कलम। इसके बुनियादी तौर पर तीन मजामीन है जो एतराजात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगाए जा रहे थे उनका जवाब दिया गया है। एतराज करने वालों को तंबी और नसीहत की गई है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबर और इस्तकामत की ताकीद की गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून, कसम है कलम की और उस चीज की जिसे लिखने वाले लिख रहे हैं, तुम अपने रब के फजल से मजनू नहीं हो। अल्लाह सुबहाना ताला ने कलम की कसम खाई। अल्लाह ने कलम की कसम खाकर कलम की अहमियत को जाहिर किया है। अगर हम आगे चलने से पहले देखें तो पहली वही इकरा पढ़, दूसरी वही वल कलम पढ़ने और लिखने की अहमियत इस्लाम और दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वाज़े तौर पर जाहिर हो रही है। वो जो लोग कहते हैं कि इस्लाम नाफिज होगा और इस्लामी निजाम नाफिज होगा तो शायद दुनियावी तालीम के ऊपर कोई रुकावट और डांट आ जाएगा, खवातीन की यूनिवर्सिटियां कॉलेजेस बंद कर दिए जाएंगे, ऐसा मामला हरगिज नहीं है। पहली वही पढ़ है, दूसरी वही कलम है, कुरान और दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनियावी और दोनों तालीम के हक में, दुनियावी तालीम के ऊपर भी कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी और दीन की तालीम को उसके इम्तिजाज के साथ लेके चलने का तरीका इख्तियार किया जाएगा। दोहरा लीजिए ना, गज़वाए बदर के बाद जब कैदी आए थे तो उनमें से बहुत से पढ़े लिखे कैदियों का फिदिया क्या था कि मदीना के 10 लोगों को जब वो पढ़ना लिखना सिखा देंगे तो यही उनकी रिहाई और उनका फिदिया बन जाएगा। और वैसे हमें मालूम है, हदीस बताती है कि कायनात को जब अल्लाह सुबहाना ताला ने तख्लीक करने का इरादा किया था तो पहली मखलूक जो बनाई गई थी वो कलम थी। अल्लाह सुबहाना ताला ने कलम को तख्लीक करने के बाद उसे कहा था लिख और कलम ने कहा था क्या लिखूं, अल्लाह ने कहा था तकदीर लिख और वो आलिमुल गैब अल्लामुल गयूब ने, रब ने उस कलम से किताबुत तकदीर कयामत तक के दिन की सब तकदीर को किताबुत तकदीर में लिख दिया था। ये कलम है। अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि तुम अपने रब के फजल से मजनू नहीं हो और यकीनन तुम्हारे लिए अजर का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला है। और फिर आयत नंबर 4 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का इतराफ अल्लाह ने खुद किया, और इन्नका लअला खुलुकिन अजीम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फायज। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से जब पूछा गया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे तो आपने हैरत से कहा क्या तुमने कभी कुरान नहीं पढ़ा, और फिर तस्दीक करते हुए आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं काना खुलुकुहुल कुरान, कि आप गोया नमूना कुरान थे, आपके अखलाक गोया नमूना कुरान। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक बहसियत वालिद, बहसियत शौहर, बहसियत भाई, हमसाया, भतीजा, बहसियत मखदूम, बहसियत हाकिम सिपासालार, हर कैटेगरी में, हर रिलेशनशिप में आप बेहतरीन अखलाक के मनसब पर फायज हैं। और मेरे और आपके लिए नमूना क्या है, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसनतुन, तुम्हारे लिए तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बेहतरीन अखलाक के नमूने में बेहतरीन पैमाना है। अल्लाह हमें हुस्ने अखलाक से मुत्तसिफ फरमा दे। अल्लाह हमें अपनी जबान को काबू में रखने, जबान को लगाम में डालने, बद अखलाकी, बद जबानी, बद कलामी से बचने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अखलाक के पैमाने को अपना नमूना बनाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा तौहिर कल्बी मिनन निफाकी, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन मुनकिरातिल अखलाक वल अमाल वल अहवाई वल अदवा।
अनकरीब तुम भी देख लोगे और वो भी देख लेंगे। तुम में से कौन जुनून में मुब्तला है? तुम्हारा रब उन लोगों को भी खूब जानता है जो उसकी राह से भटके हुए हैं, और वही उनको भी अच्छी तरह जानता है जो राह रास पर हैं। अल्लाहुम्मा इहतिनस सिरातल मुस्तकीम। लिहाजा तुम झुटलाने वालों के दबाव में हरगिज ना हो। ये तो चाहते हैं कि तुम कुछ मुदाहिनत करो, यानी कॉम्प्रोमाइज करो, झुको, रिकनसाइल करो, और वो भी मुदाहिनत कर ले। हरगिज ना दबो किसी ऐसे शख्स से जो बहुत कस्में खाने वाला, बेवक्त है, ताने देता है, चुगलियां खाता है, भलाई से रोकता है, जुल्म और ज्यादती और हद से गुजर जाने वाला है, सख्त बदकार और बदअमल, जफाकार है, और इन तमाम अयूब के साथ साथ बदअसल भी है। इस बुनियाद पर कि वो बहुत सा माल और औलाद रखता है, जब हमारी आयात उसको सुनाई जाती है ना, तो वो कहता है अगले वक्तों के अफसाने, अनकरीब हम इसकी सूंड पे दाग और उस पर निशान लगाएंगे। कुछ रवायात में आता है कि ये आयत जो है वो मक्का के एक बहुत बड़े सरदार वलीद बिन मुगैरा के हक में आई थी। हमने इन अहले मक्का को इसी तरह आजमाइश में डाला जिस तरह एक बाग के मालिकों को आजमाइश में डाला था। ये बाग के मालिकों की रुदाद कुछ ऐसी थी कि एक शख्स था जिसका एक बाग था, बहुत ही सयाना, बड़ा सखी, साहिब सरवत। इसकी बाग की जिस दिन पैदावार आनी होती थी और फल उतरना होता था, वो उस बाग की पैदावार के तीन हिस्से कर लेता था। एक हिस्सा बाग के अपने इख्ताजात, जो फ्यूचर में उसके ओवरहेड्स है, उसको पूरा करने के लिए, एक अपने अहले खाना यानी अपनी फैमिली के नान नफका और उनके अखराजात के लिए, और एक हिस्सा जो है वो फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के राह में गरीबों, मस्कीनों, मोहताजों के लिए। और इसका तरीका यह होता था कि जिस दिन इसके बाग का फल उतरना होता था, वो अपनी बस्ती के अंदर ऐलान कर देता था ताकि सारे गरीब और मस्कीन अपना वो एक तिहाई हिस्सा जो उसने निकालना था, वो आके वो खुद से खुद वहां से ले जाए। और ये अपना फल भी जरा ताखीर से उतारता था ताकि दिन चढ़े अगर उतारेगा तो लोगों को पहुंचना मुश्किल होगा। ये शख्स खुद तो फौत हो गया, लेकिन इसके जानशीन, इसके बेटे जो थे, वो ना अहल हो गए, बड़े हरीस, बकील, दिलों में माल की मोहब्बत, इन्ना हुला हुब्बिल खैरी लशदी, और ये माल की मोहब्बत ऐसा गंदा जज्बा है कि जब ये आ जाता है तो फिर उसके बाद हिरस, खवस, तमा, लालच, बुखल, खुद से खुद ही अलगार होती चली जाती। ये बेटे जो हैं, इनकी रुदाद है कि जब इनका वालिद के फौत होने के बाद इनका बाग फल लाया, तो ये कैसे हिरस और बुखल का शिकार होके इन्होंने ना देने का इरादा किया और सारे का सारा माल खुद समेट लेने की नियत रखी। उनकी रुदाद सुनाई जा रही है बखीलों की कि जब उन्होंने कसम खाई कि सुबह सवेरे जरूर अपने बाग का फल तोड़ लेंगे, सुबह सवेरे इसलिए कहा कि हम सुबह सुबह जाएंगे, हम तोड़ लेंगे, किसी को कानों कान खबर नहीं होगी और हम सारा खुद ही समेट लेंगे, और वो कोई इंस्तस्ना यानी इंशाल्लाह भी नहीं कह रहे थे। रात को वो सोए पड़े थे कि तुम्हारे रब की तरफ से एक बला इस बाग पर फिर गई और उसका हाल ऐसा हो गया जैसे कटी हुई फसल। लोगों ने एक दूसरे को पुकारा कि फल तोड़ने हैं तो सवेरे सवेरे अपनी खेती की तरफ निकल चलो। चुनाचे वो चल पड़े और आपस में चुपके चुपके कहते जा रहे थे, आज कोई मिस्कीन तुम्हारे बाग में ना आने पाए, वो कुछ ना देने का फैसला किए वे सुबह सवेरे जल्दी जल्दी इस तरह वहां गए जैसे कि वो फल तोड़ने पर काते रही है। ये है ना इंसान जब नाफरमानी के रास्ते पे चलता है। मगर जब बाग देखा तो कहने लगे कि हम तो रास्ता ही भूल गए, मतलब बाग का तो हुलिया और उसकी कैफियत ही ऐसी थी, पिछले दिन वो फलों से लदावा छोड़ के आए थे और अब तो बिल्कुल जल के राख हो गया था। उन्होंने कहा कि हम तो रास्ता ही भूल गए, अपने बाग को ही नहीं पहचाना। थोड़ी देर के बाद जब हदू दरबा में बाकी चीजें देखी तो कहा नहीं बल्कि हम महरूम रह गए। इनमें से जो सबसे बेहतर आदमी था उसने कहा मैंने तुमसे कहा नहीं था तुम तस्बीह क्यों नहीं करते? वो पुकार उठे पाक है हमारा रब, वाकई हम गुनाहगार थे। फिर इनमें से हर एक दूसरे को मलामत करने लगा। आखिरकार उन्होंने कहा अफसोस हमारे हाल पर, बेशक हम सरकश हो गए थे, बईद नहीं हमारा रब हमें इसके बदले बेहतर बाग अता कर दे, हम अपने रब की तरफ रजू करते हैं। ऐसा होता है अजाब, और आखिरत का अजाब इससे भी बड़ा है। भाग्या तस्दीक कर रहे हैं उस हदीस की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज सुबह और रोज शाम को दो फरिश्ते आसमान पर क्या कहते हैं, अल्लाह खर्च करने वालों के माल में बरकत दे और इलाही रोक रखने वालों का माल बर्बाद कर दे। इनका माल बर्बाद हो गया, ये कौन बन गए? ये उम्मत के फकीर बन गए। इनके पास माल था लेकिन उन्होंने माल अल्लाह की राह में खर्च करके अपने लिए सदका जारिया नहीं बनाया था। ये हिरस और
बुखल है जो दुनिया के बागों के पीछे लग जाता है, उसकी आखिरत की खेती नाकाम और नामुराद हो जाती है। और जो सिर्फ दुनिया के बागों को सजाने और भरने और उनके लालच में पड़ जाता है, वो आखिरत की खेती से महरूम हो जाता है। अल्लाह हमें दिल की तंगी से बचा। काश ये लोग इसको जानते, यकीनन मुत्तकी लोग। आप देखेंगे कि बार बार अब इन आखिरी सिपारों में जन्नत के हसूल के लिए तीन चीजें बहुत ज्यादा दोहराई जाएंगी, दिल की हालत में तकवा, इबादत में नमाज और अल्लाह के बंदों में गरीबों मस्कीनों मोहताजों को खिलाना। ये तीन चीजें बार बार 29वें और 30वें सिपारे में जहन्नम से निजात और जन्नत के हसूल के लिए मजकूर है। मुत्तकी लोगों के लिए उनके रब के यहाँ नेमत भरी जन्नतें हैं। क्या हम फरमा बरदारों का हाल मुजरिमों का सा कर दें? तुम लोगों को क्या हो गया है? तुम कैसे हुक्म लगाते हो? क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम पढ़ते हो कि तुम्हारे लिए जरूरी वहां वो कुछ है कि जो तुम अपने लिए पसंद करोगे, या फिर तुम्हारे लिए रोजे क्यामत पर हमारे लिए कुछ अहदो पैमान है कि तुम्हें वही कुछ मिलेगा जिसका तुम हुक्म लगाते हो? उनसे पूछो तुम में से कौन इसका जामिन है, या फिर उनके ठहराए हुए कुछ शरीक है जिन्होंने इसका जिम्मा ले लिया ये है, तो लाओ अपने शरीकों को अगर सच्चे हैं। जिस रोज सख्त वक्त आ पड़ेगा और लोगों को सजदे के लिए बुलाया जाएगा तो ये लोग सजदा नहीं कर सकेंगे, उनकी निगाहें नीची होंगी, जिल्लत उन पर छाई होगी। क्यों ये सजदा क्यों नहीं कर सकेंगे? ये जब सही और सालिम थे ना, दुनिया में थे, जब ये सही और सालिम थे उस वक्त उन्हें सजदे के लिए बुलाया जाता था और ये इनकार करते थे। वो लोग जो दुनिया की जिंदगी में तारिके सलात थे, नमाज छोड़ते थे, चाहे जिद से छोड़ते थे, डिटाई से छोड़ते थे, ऑब्स्टिनेसी और स्टबननेस से छोड़ते थे, बताने वालों की बात ना मान के देते थे, जूं ही नहीं रिंगती थी इनके कान पर, और यहां फिर सुस्ती और काहिली से आके छोड़ देते थे, या बस औकात अपने इल्म के तकब्बुर में, जो आज हमारे कुछ वो इलीटिस्टेड दमा के लोग कहते हैं अल्लाह को कोई नहीं जरूरत नमाजों की, हम सब कुछ ठीक करते हैं, उठक बैठक की रिचुअल की कोई जरूरत नहीं, जिस भी वजह से छोड़ते थे। सखी सालिम थे, झुक सकते थे, सजदा तर सकते थे। वो सजदा जिसके आजाद चमकेंगे, वो सजदा जिसके आजाद गवाही देंगे, वो सजदा जिसकी जमीन गवाही देगी, वो सजदा जो कुर्ब इलाके का जरिया बनती है, वो सजदा जिसमें दुआएं कबूल होती हैं, वो सजदा जो बेहतरीन तरबियत करता है, वो सजदा नहीं करते थे? कयामत के दिन अल्लाह के हजूर होगा, झुक जाओ, सब झुक जाएंगे, ये दाएं बाएं अपने गिर्द लोगों को झुकते देखेंगे। ख्वाहिश के बावजूद इनकी कमरें लोहे के तख्तों और लकड़ी के तख्तों की बना दी जाएंगी और ये झुकने से महरूम कर दिए जाएंगे। अल्लाह हमें झुकने की तौफीक अता फरमाए। खुद भी झुक जाइए, लोगों को झुकने का पैगाम दे दीजिए। किसी से मोहब्बत और खैर खाही है तो खैर खाही और मोहब्बत का पहला तकाजा है उसको नमाज का पैगाम दे दीजिए, उसको नमाज की दावत दे दीजिए। और वैसे भी नमाज जो है, इन सलाता तनहान फहशाई वल मुनकर, नमाज खुद ही बहुत से फहश और मुनकरात को जिंदगी में से खारिज कर देती है। रब्बी जालनी मकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती। अल्लाह हमें नमाज कायम करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह नमाजों में हुस्न अता फरमा, खुशू और खुजू अता फरमा। अल्लाह नमाजों में दिल लग जाए, अल्लाह नमाजों में लुत्फ आने लगे। अल्लाह सुभाना ताला, अल्लाह हमारी नस्लों में कोई बेनमाजी ना उठाना। अल्लाह बेनमाजियों को नमाज की तौफीक अता फरमा दे, गुमराहों को हदायत अता फरमा दे। अल्लाह हमारी जुर्रियत को अल्लाह बाजमात नमाज की तौफीक अता फरमा। बस तुम इस कलाम के झुटलाने वालों का मामला मुझ पर छोड़ दो, हम ऐसे तरीके से उनको बतदरीज तबाही की तरफ ले जाएंगे कि उनको खबर भी नहीं होगी। मैं उनकी रस्सी दराज कर रहा हूं, मेरी चाल बड़ी जबरदस्त है। क्या तुम उनसे कोई अजर तलब कर रहे हो? किसकी चट्टी के बोझ तले दबे जा रहे हैं? क्या उनके पास गैब का इल्म है जिसे ये लिख रहे हैं? बस अपने रब का फैसला सादिर होने तक सबर करो। हिजरत से पहले है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूनुस अलैहिस्सलाम का वाकया बताया जा रहा है, मछली वाले की तरह ना हो जाना जब उसने पुकारा था और वो गम से भरा था। अगर उसके रब की मेहरबानी उसके शामले हाल ना होती, मेहरबानी कब हुई थी? जब उन्होंने क्या कहा था, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, इस्तग़फार किया था, एतराफ़े ख़ता नदामत और पशेमानी से तायब होके पलटे थे, फिर रब की मेहरबानी शामले हाल हुई थी, वो मजमूम होकर चटियल मैदान में फेंक दिया जाता। आखिरकार उसने अपने रब से, उसके रब ने उसे बरगजीदा कर लिया और अपने सवाले बंदों में शामिल कर दिया। अल्लाहुम्मा जअलनी मिन अत्तवाबीना वजअलनी मिनल मुतत्वाखिरीन।
الْمُنْكَرِينَ جب یہ کافر لوگ کلام نصیحت یعنی قرآن سنتے ہیں تو تمہیں ایسی نظروں سے دیکھتے ہیں کہ گویا تمہارے قدم اکھاڑ دیں گے اور کہتے ہیں کہ ضروری دیوانہ ہے، حالانکہ یہ تو سارے جہان والوں کے لیے ایک نصیحت۔ ایسی نظروں سے دیکھنا، یاد رکھیے گا نظر برحق ہے، نظر برحق ہے، نظر لگتی ہے، اور حدیث کے الفاظ ہے نا کہ نظر تو اونٹ کو ہانڈی تک اور انسان کو موت تک پہنچا دیتی ہے۔ نظر لگ جاتی ہے، نظر محبت سے بھی لگتی ہے، پیار سے بھی لگتی ہے۔ بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا ایک نانی ایک دادی اپنے چھوٹے سے بچے کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور وہ ایک دم سے گر جاتا ہے، یہ محبت کی نظر ہے۔ محبت کی نظر سے بچانے کے لیے کسی کو بھی جب دیکھیں تو کیا کہیں، ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ نظر سے بچانے اور حفاظت کا طریقہ ہے۔ اور ویسے بھی کسی کو بھی دیکھیں تو کہیں میری نظر کسی کو لگ ہی نہ جائے، پتہ نہیں شیطان کیسا فتنہ، تو کسی کی اچھی چیز کو دیکھ کر ہمیشہ یہ ضرور کہہ دینا چاہیے کہیں ہماری نظر فتنہ نہ بن جائے۔ اور پھر غیظ و غضب کی نظر جو ہے، حاسد کی نظر جو ہے، وہ بھی لگ جاتی ہے، من شر حاسد اذا حسد، حاسد کی نظر لگتی ہے اور وہ برحق ہے۔ حاسد کی نظر سے بچنے کے لیے سورہ ناس، سورہ فلق کا پڑھ کے دم کرنا، آیت الکرسی کا پڑھ کے دم کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مظلوم دعا جو آپ اپنے نواسوں پہ پڑھ کے دم کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامت، یہ پوری کی پوری دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ کہ اگر کسی کی نظر لگ جائے اور پتا ہو کہ کس کی نظر لگی ہے، وہ محبت کرنے والا کوئی قابل اعتماد ہے، تو نظر کے توڑ کا یہ بھی طریقہ پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص جس کی نظر لگی ہے نا، وہ غسل کرے گا یا وضو کرے گا اور اس کا جو پانی ہے نا، باقی ماندہ مستعمل پانی جو ہے، وہ استعمال والا پانی ہے، وہ لے کر جس کو نظر لگی ہے اس پر چھینٹے مارے جائیں۔ لیکن ظاہر ہے یہ وہی شخص کرے گا جو بہت ہی آپس میں قریب ہے اور اس کو لگے کہ میری طرف سے نظر کا امکان ہے۔ لیکن بہرحال وہ جو ایک ہندوانہ سا طریقہ ہے نا کہ وہ لال مرچیں جو ہیں وہ جلا کے وار وغیرہ دی جاتی ہے نظر کو توڑنے کے لیے، ایسا کوئی تصور نہیں ہے۔ اللہ ہمیں حسد سے بچائے، ہمیں اور ہماری اولادوں کو آج کے اس حاسدانہ دور میں لوگوں کی نظروں سے بھی اپنی حفاظت میں رکھے۔ سورہ الحاقہ مکی سورت، دو رکوعات، 52 آیات، ترتیب کے اعتبار سے 69th نمبر پر، نام اس کے پہلے لفظ کی وجہ سے، اور مکہ کے بالکل ابتدائی دور میں یہ سورت نازل ہوئی تھی، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنا واقعہ بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے کی نیت سے اپنے گھر سے نکلا کہ میں ان کو تنگ کروں گا، ستاؤں گا، اور فرماتے ہیں کہ میں نکلا تو میں گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں سورہ حاقہ کی تلاوت کر رہے تھے، اور کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ جب کلام سنا تو میرے دل میں یہ خیال آیا، فوراً میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ یہ شخص تو لگتا ہے کوئی بہت بڑا شاعر ہے۔ کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا اور ادھر ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اگلی آیت جو ہے وہ جاری ہوگی کہ یہ شخص شاعر نہیں ہے۔ کہتے ہیں میں نے کہا یہ تو کوئی بہت بڑا جادوگر یا کوئی کاہن ہے، تو فوراً اگلی آیت جو ہے وہ سورہ حاقہ کی آگے کہ یہ شخص کاہن بھی نہیں ہے۔ تو یہ قرآن کا اعجاز بھی ہے، یہ قرآن کا اعجاز بھی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے دل میں خیال اور سوچ آ رہی ہوتی ہے نا، تو اللہ جانتا ہے نا ہمارے دل کو، ہمارے بنانے والا تو وہی ہے خالق، ہے ہمارے مزاجوں کو، ہماری خواہشوں کو، ہماری امیدوں کو، ہمارے فریم آف مائنڈ کو سمجھتا ہے۔ یہ تو ماں باپ اپنے بچوں کو اتنا سمجھتے ہیں کہ بچے آ رہے ہوتے ہیں تو ماں کو پتہ چل جاتا ہے اس کے دماغ کی فیکٹری میں چل کے آ رہا ہے اور اس کے دل میں سوچیں کون سی ہے۔ اللہ تو ہمیں ہمارا بنانے والا ہے، تو اللہ کو پتا ہے کہ قاری قرآن جب پڑھے گا تو اس کے دماغ میں اگلا خیال اور سوچ کیا آنا ہے، تو آٹومیٹکلی اس کا جواب خود سے خود آ جاتا ہے، اور یہ قرآن کا موضع ہے۔ بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایسے موضانہ طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے حرم کے سین میں قرآن سنا، لیکن پھر بھی ایمان نہیں ملا، پھر بھی ایمان نہیں ملا، اس وقت ایمان کی توفیق نہیں ہوئی، وہ تو جب بہن کے گھر جا کے سنا تھا۔ اصل میں یاد رکھیے گا، دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، وہ جب چاہتا ہے وہ ہدایت دے کے دل کو بدل دیتا ہے۔ اس لیے آج کے بعد، بس اوقات ہم دین کی دعوت دیتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں میں نے تو دو دفعہ کہا ہے، تین دفعہ کہا ہے، اس نے نہیں آنا اور ہم دعوت دینی چھوڑ دیتے ہیں۔ نہیں، دین کی دعوت، قرآن کی دعوت دینی چھوڑنی نہیں ہے۔ پتہ نہیں کس کا دل کب بدل جائے، کیسے بدل جائے، اور وہ بدلا ہوا ہمارے گناہوں کا کفارہ اور ہمارے لیے نجات اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ تو دین کی دعوت محبت سے، حکمت سے، خلوص سے، لیکن استقامت سے، ہر جگہ، ہر وقت، ہر ایک کو، ہر شکل میں حکمت سے دیتے رہنا ہے۔ اللہ ہمیں اس میں استقامت عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
अल्हाकतुम अल्हाका, होनी शुदनी क्या है वो होनी शुदनी और तुम क्या जानो वो होनी शुदनी क्या है। कयामत का तस्करा, समूद और आद ने उस अचानक टूट पड़ने वाली आफत का इनकार किया तो वो लोग जो आफत और कयामत का इनकार करते उनका हाल क्या हुआ। तो समूद एक सख्त हादसे से खलाक किए गए और आद एक बड़ी शदीद तूफानी आंधी से तबाह कर दिए गए। वो कौमें, वो अफराद, वो माशरे, वो बस्तियां जो अकीदाए आखरत को नहीं अपनाती, जो फिक्रे आखरत से गफलत बरतती हैं, वो दुनिया के अजाब से भी दोचार होती हैं और आखरत के उससे बड़े अजाब से हमकिनार होती हैं। अल्लाह ताला ने उनको मुसलसल 7 रात 8 दिन उन पर मुसल्लत किया। तुम वहां होते तो देखते कि वो तो इस तरह पछड़े पड़े हैं जैसे वो खजूर के बोशीदा तने। अब क्या उनमें से कोई तुम्हें बाकी नजर आता है? और इसी खताए अजीम, कौन सी खताए अजीम? फिक्रे आखरत से गफलत, जिंदगी बाद मौत की तैयारी से गफलत। इसी खताए अजीम का इर्तिकाब फिरौन और उनसे पहले के लोगों ने, और तलपट हो जाने वाली बस्तियां कौन सी कौम? लूत अलैहिस्सलाम की कौम। उन सब ने अपने रब की रसूल की बात नहीं मानी तो उनको बड़ी सख्ती के साथ पकड़ा। जब पानी का तूफान हद से गुजर गया तो हमने तुम्हें कश्ती में सवार कर दिया ताकि इस वाक्य को तुम्हारे लिए एक सबक आमोज यादगार बना दे और याद रखने वाले कान इसको महफूज रखें। फिर ये माजी की रुदाद है और आखरत को बयान करने के लिए मुस्तकबिल का नजारा। फिर जब एक ही दफा सूर में फूंक मार दी जाएगी, जमीन और पहाड़ों को उठाकर एक ही चोट में रेजा रेजा कर दिया जाएगा, उस रोज वो होने वाला वाक्या पेश आ जाएगा। आसमान फटेगा, उसकी बंदिश ढीली हो जाएगी, फरिश्ते इसके इतराफ को जवाने में होंगे और 8 फरिश्ते उस रोज तेरे रब का अर्श अपने ऊपर उठाए होंगे। खशर के दिन में अल्लाह सुबहाना ताला के हां मिलाने अर्श की तादाद 8 और आम दिनों में कयामत से पहले उनकी तादाद 4 बताई गई है। वो दिन होगा जब तुम पेश किए जाओगे, तुम्हारा कोई राज भी छुपा ना रह जाएगा। अल्लाहुम्मा हसिबना हिसाब यसीरा। उस वक्त जिसका नामा आमाल उसके सीधे हाथ में दिया जाएगा, सब अल्लाह के हजूर हाजिर होंगे, हिसाब किताब सवाल जवाब होगा, मुंह बंद कर दिए जाएंगे, जिस्म के आजा गवाही देंगे, फिर नामा आमाल निकलेगा, नामा आमाल निकलेगा और फिर वो तुलेगा जिसका नेकियों का पलड़ा भारी हो गया, उसका नामा आमाल उसके सीधे हाथ में दिया जाएगा। जब सीधे हाथ में नामा आमाल मिलेगा तो वो क्या कहेगा? बड़ी प्यारी आयत है और बड़ा हिरस आता है मुझे इस आयत को पढ़ के। जिसका नामा अमाल उसके सीधे हाथ में दिया जाएगा, फयकुलु हाउ मुकरऊ किताबिया, वो कहेगा आओ आओ पढ़ो मेरा अमाल नामा। ये बिल्कुल वैसा ही होता है ना जैसे दुनिया की जिंदगी में एक बच्चे का रिजल्ट आता है, उसको रिपोर्ट कार्ड मिलते हैं और उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा होता है, वो लेवल्स का रिजल्ट है, लेवल्स का रिजल्ट है, और वो बच्चे को बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, वो उछलता हुआ आता है, अम्मा बहन सबको बुलाता है, अम्मा मेरे स्ट्रेट एज आ गए, अम्मा मेरे 12 और 13 एज आ गए। ये है हाउ मुकरऊ किताबियां। वो कयामत के दिन वो कहेगा आओ मेरा रिपोर्ट कार्ड पढ़ो, आओ मेरा रिजल्ट कार्ड पढ़ो। अल्लाह सुबहाना ताला तू बड़ा मेहरबान है, तू बड़ा रहमान है। अल्लाह तूने हमें और हमारी औलादों को इस आरजी जिंदगी के छोटे छोटे इम्तिहानों में तो बड़ी कामयाबियां दे दी। अल्लाह तूने बड़ी इज्जतों से सरफराज कर दिया। अल्लाह बड़ी कामयाबी और तरक्कियां दुनिया के इम्तिहानों में दे दी। अल्लाह सुबहाना ताला हमें उस बड़े इम्तिहान की कामयाबी का हिरस अता फरमा दे, उसका शौक और शौक अता फरमा दे। अल्लाह हमें उस बड़े दिन के इम्तिहान में, उस बड़े इम्तिहान के दिन में अल्लाह हाउ मुकरऊ कहने वाला बना दे। अल्लाह हमारे बच्चे, हमारी औलाद दे। अल्लाह तूने दुनिया में इनको बड़ी बड़ी कामयाबियां दी हैं, अल्लाह इनको भी उस बड़े इम्तिहान की कामयाबी का शौक और शौक और लगन और तड़प अता फरमा दे। अल्लाह उस दिन हमें भी अपने बच्चों की, इन औलादों की कामयाबियां हमें उस दिन भी दिखा देना, और अल्लाह हमें अपने अगले पिछलों के साथ उन कामयाबियों के बाद जन्नत के महलात में जमा फरमा देना। वो कहेगा हाउ मुकरऊ किताबिया, आओ पढ़ो पढ़ो मेरा नामा आमाल। फिर वो वजह बताएगा कि मेरा नामा आमाल
यौम दीन में मुझे नामा अमाल मेरे सीधे हाथ में क्यों मिला, मैं क्यों कामयाब हुआ। वो कहेगा मैं समझता था मुझे अपना हिसाब मिलने वाला है। हाँ, मुझे हिसाब किताब की फिक्र थी, मुझे हिसाब किताब की फिक्र थी इस नामा अमाल की, जो मैं अपने अपने अखलाक अपने मामलात से सुबह से शाम तक मैं डिक्टेशन दे के किरामन कातबीन को सुबह से शाम तक लिखाता था ना, मुझे पता था वो लिखा जा रहा है, मुझे पता था वो एक दिन खुलेगा, मुझे पता था वो एक दिन तुलेगा, मुझे पता था एक दिन मेरा हिसाब होगा। हिसाब लिया करें इससे पहले कि हिसाब लिया जाए। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब में यसीरा। वो कामयाब होने वाला कहेगा मैं समझता था मुझे जरूर अपना हिसाब मिलने वाला है। वो दिल पसंद ऐश में होगा, आली मकाम जन्नत में होगा, जिसके फलों के गुच्छे झुके पड़ रहे होंगे। जन्नत के फलों के गुच्छे तो इतने बड़े हैं, बुखारी की हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे जन्नत के फलों का गुच्छा दिखाया गया, मैंने चाहा मैं उसे तोड़ूं और तुम्हारे लिए लाऊं, और अगर मैं उसको लाता तो वो सारे रुए भर जमीन के लोगों की रिस्क के लिए काफी हो जाता। और जन्नती हदीस में आते कतूफुहा दानिया, वो जन्नती जन्नत के फलों को देखेगा तो वो गुच्छा झुक जाएगा, वो फल को अपनी ख्वाहिश का फल जो है उसको तोड़ लेगा और फिर वो वापस वैसा बना दिया जाएगा। और फिर किनके आगे जन्नत के फल झुकेंगे? जो अल्लाह के आगे रकू और सजूद में झुकते थे, जो अपने रकू और सजूद में ठहराव और जमाव के साथ अल्लाह के हुजूर झुकते थे, वो लोग जो अल्लाह के बंदों के आगे भी आजजी, वाहफिज लाहुमा जुनाह जुल्ली मिनर वाहमा, अपने मां बाप के आगे आजजी से झुकते थे, अल्लाह के बंदों के आगे तकब्बुर और घुमंड और गरूर करके अकड़ के इतराते हुए फख्र जताते हुए नहीं, इंकसारी के साथ जिंदगी गुजारते थे, उनके आगे फलों के गुच्छे भी झुक रहे होंगे। उनसे कहा जाएगा मजे से खाओ पियो अपने ईमान के बदले, नहीं अपने आमाल के बदले जो तुम गुजरे दिनों में करते थे। जिसका नामा आमाल उसके बाएं हाथ में दिया गया, वो क्या कहेगा? काश मेरा नामा आमाल मुझे दिया ही ना गया होता, मैं ना जानता मेरा हिसाब क्या है, काश मेरी वही मौत जो दुनिया में आई थी वही फैसला कुन होती। क्या ख्याल है, इसके पास माल नहीं था, इसके पास माल नहीं था, वो कहेगा आज मेरा माल ही मेरे काम नहीं आया, अरे सब पहन पहन के खा खा के उड़ा उड़ा के आ गया, सब बरसों के लिए छोड़ के आ गया, फकीर है उम्मत का, आज मेरा माल कुछ काम ना आया, मेरा सारा इक्तदार खत्म हो गया। हुक्म होगा पकड़ो इसे, इसकी गर्दन में तौक डाल दो, क्यों? इसने दुनिया में अपनी ख्वाहिशों अपनी आरज़ुओं के अपनी गुलामी अपनी बरादरी की अतात के तौक डाले थे, डाल दो इसके गले में आग का तौक, फिर उसे जहन्नुम में झोंक दो। अस्तग़फिरुल्लाह, फिर जहन्नुम में क्या करो? फिर उसको 70 हाथ लंबी जंजीर, कौन सी जंजीर है? ये आग की जंजीर है, उसमें क्या करो? फसलुकूहू, कुछ लोग इसका तर्जुमा करते हैं कि 70 हाथ लंबी आग की जंजीर में उसको जकड़ दो, नहीं जकड़ दो नहीं है, फसलुकू का मतलब है परो दो, परोने का मतलब समझते हैं कि ऐसे जैसे उसके जिस्म में से गुजार के उसको परो दो उसके जिस्म के अंदर, और उसको परो के उसको जहन्नुम की आग के ऊपर भूनने के लिए। इन्ना साबा काना खरामा इन्ना साहत मुस्तकर हुआ मुकामा अल्लाहुम्मा अज़िरना मिनन्नार। इसका यह हाल क्यों हुआ था? इसको क्यों 70 हाथ लंबी जंजीर में परो के इसको जहन्नुम की आग के ऊपर क्यों रखा गया था? इसके पास माल था, ये अल्लाह बुजुर्ग और बदतर पर ईमान नहीं लाता था। और दूसरा काम क्या करता था? वाला ये खुद अला तो आमिल मिस्कीन, ये नहीं कि सिर्फ खुद नहीं खिलाता था, लोगों को भी मिस्कीन को खाना खिलाने की तरफ माइल नहीं करता था। लिहाजा ना जिसका कोई यार गमखार है, हाँ दुनिया में हरीज था, लालची था, बखील था, खुद गर्ज था, सेल्फ सेंटर्ड था, सेल्फिश था, ना अपनी जिंदगी में मस्त था, ना खबरगीरी करता था, ना मदद मुआवनत करता था, ना दिल में दुख महसूस करता था, आज इसका भी यार गमखार कोई नहीं, और जख्मों के धोवन दुनिया के दुखों के लोगों के जख्मों के ऊपर जख्म के पर मदद और आनत के फाये नहीं रखता था ना, तो जख्मों के धोवन के सिवाय इसके लिए कोई खाना नहीं जिससे खताकारों के
सिवा कोई नहीं खाता। नहीं, मैं कसम खाता उस चीज की भी जो तुम देखते हो और उनकी भी जिन्हें तुम नहीं देखते। ये रसूल करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है, किसी शायर का कौल नहीं है। तुम लोग कमी ईमान लाते हो और ना ही ये किसी काहिन का कौल है। ये हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के सवालों के जवाब। मगर तुम कम ही गौर करते हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल किया गया। और अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद घड़ के कोई बात हमारी तरफ मंसूब की होती ना, तो हम उसका दाया हाथ पकड़ लेते और उसकी रगे गर्दन काट डालते, फिर तुम में से कोई हमें इस काम से रोकने वाला ना था। दर हकीकत ये परहेजगारों के लिए नसीहत है, और हम जानते हैं कि तुम में से कुछ लोग झुठलाने वाले हैं। ऐसे काफरों के लिए यकीनन मुझे खसरत है, ये बिल्कुल यकीनी हक है। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करो, फसब्बिह बिस्मी रब्बिकल अज़ीम सुभान रब्बियल अज़ीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था इसे अपने रकू में रख लो। रकू भी सजदे की तरह एक बहुत पसंदीदा हालत और एक अफजल इबादत की कैफियत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसनून रकू का जो अंदाज था और सहाबा इकराम का भी जो तरीका था वो ये था कि सर गर्दन और पुश्त पीठ के साथ बिल्कुल सीधी। बस औकात लोगों का सर ऊंचा होता है या सर नीचा होता है, नहीं, सब कुछ बिल्कुल सीधा, टांगे और घुटने भी बिल्कुल सीधे। ऑब्वियसली ये उन लोगों के लिए जो इतनी जिस्मानी ताकत और सलाहियत रखते हैं, पांव करीब सकते हैं पांव दूर भी हो सकते हैं, और घुटनों को दोनों हाथों से पुख्तगी से पकड़ा हुआ होता है ताकि कमर और सर और टांगे बिल्कुल सीधी हों। सहाबा इकराम की तो रुकू की कैफियत ही होती थी कि इतना लंबा इतना तवील, कमरें इतनी सीधी इतनी स्टैटिक और इतनी स्टिल होती थी कि जब वो रुकू की हालत में होते थे तो कबूतर उनके पुश्त के ऊपर आके बैठ जाते थे। कितना खूबसूरत और कितने कयाम और ठहराव वाला वो रकू होता था। आपने वैसे भी फरमाया ना कि बदतरीन चोर वो शख्स है, कौन सा चोर है, बदतरीन चोर वो है जो रकू और कौमे का चोर है। तो रकू और सजूद के अंदर, कौमे के अंदर ठहराव और जमाव पैदा करना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का तरीका है। और रकू के अंदर एक दुआ तो सुभान रब्बी अल अज़ीम है, लेकिन इसके अलावा भी मसनून दुआएं मौजूद है। सुभान अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अल्लाहुम्मा अग़फिर ली सुबूहन कुदूसन रब्बुल मलाइका वरू सुबहाना जिल जबरूती वल मलकूती वल अजमति वल किब्रियाई। और फिर वो रकू की दुआ अल्लाहुम्मा लका रकातु वबिका अमनतु वलका अस्लमतु वहशअलका समी वबसरी वमुखी वअज्मी वअस्बी वमस्तकल्ला बिही कदमी। ये पांचों एक एक दफा भी पढ़ी जा सकती हैं, एक ही को पांच दफा भी पढ़ा जा सकता है। इनको दोहरा दोहरा के बदल बदल के रकू और सजूद की दुआएं पढ़ा करें ताकि कॉन्सेंट्रेशन भी रहे, रकू और सजूद में हुसन भी आए, तूल भी आए और हमें इसका बेहतरीन अजर भी मिले। अल्लाह हमारी टूटी फूटी नमाजों को कबूल फरमा ले और हमारी नमाजों में ठहराओ जमाओ खुशू और खुजू अता फरमा दे। सूरा अल मारिज मक्की सूरत है, दो रकुआत 44 आयात, तरतीब के एतबार से 70th नंबर पर आने वाली सूरत। तीसरी आयत में जिल मारिज का तस्करा, सूरा हक्का के जमाने ही में नाजिल हुई और कुफार को तंबीह है और कयामत और आखरत के तसव्वुरात ना मानने वालों को अच्छी तरह से झंझोड़ा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मांगने वाले ने अजाब मांगा, वो अजाब जो जरूर वाकई होने वाला है, काफरों के लिए कोई उसे दफा करने वाला नहीं, उस खुदा की तरफ से है जो अरूज के जीनों का मालिक है। मलाइका और रूह उसके हजूर चढ़ के जाते हैं एक ऐसे दिन में जिसकी मकदार 50,000 साल है। बस सबर करो, शाइस्ता सबर करो, लोग इसे दूर समझ रहे हैं, हम इसे करीब जानते हैं। वो अजाब उस रोज होगा जिस रोज आसमान पिघली हुई चांदी की तरह, पहाड़ रंग बरंगे धुनके हुए ऊन की तरह, कोई जिगरी दोस्त अपने जिगरी दोस्त को नहीं पूछेगा। क्यों? क्योंकि देखेंगे नहीं, मिलेंगे नहीं, अल्लाह ने आगे बता दिया। हालांकि वो एक दूसरे को दिखाई भी जाएंगे, अपनी अपनी फिक्र ना, नफसी नफसी तो नबियों ने पुकार रहे होने। मुजरिम चाहेगा कि उस दिन अजाब से बचने के लिए अपनी औलाद, अपनी बीवी, अपने भाई, अपने करीब तरीन खानदान को जो उसे पनाह देने वाला था, और रूए जमीन के सब लोगों को फिदिये में दे दे और ये तदबीर उसे निजात दिला दे। हरगिज नहीं, वो तो भड़कती हुई आग की लपट है जो गोश्त पोश्त। अस्तग़फिरुल्लाह रब, अल्लाहुम्मा जिरना मिनन्नार। अल्लाह हमारे हमारे अहले खाना, हमारे बच्चों, हमारी नस्लों की हड्डियों गोश्त पोश्त को इस चाट लेने वाली आग से बचा ले।
گوشت پوشت کو چاٹ جائے گی، پکار پکار کے اپنی طرف بلائے گی ہر اس شخص کو جس نے حق سے منہ موڑا. اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ. پیٹ پھیری، مال جمع کیا، سینت سینت کے رکھا، بخیل تھا، حریص تھا، سارا ہی سمیٹ سمیٹ کے رکھتا تھا، جنت کے گھر کے لیے سودا ہی نہیں کرتا. انسان تھوڑ دلا پیدا کیا گیا، جب اس پر مصیبت آتی ہے نا تو گھبرا اٹھتے، اور جب اسے خوشحالی ملتی ہے تو بخل کرتا ہے. مگر وہ لوگ اس عیب سے بچے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، جن کے مالوں میں سائل اور محروم کا ایک مقرر حق ہے، جو روزے جزا کو مانتے ہیں، جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کا عذاب، رب کا عذاب ہے ہی ایسی چیز کہ جس سے کوئی بے خوف ہی نہ ہو، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، بجوز اپنی بیوی اور اپنی مملوکہ عورتوں کے، جن سے محفوظ نہ رکھنے میں کوئی ملامت نہیں. البتہ جو اس کے علاوہ کچھ اور چاہیں گے وہی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں. جو اپنی امانتوں کی حفاظت اور اپنے عہدوں کا پاس کرتے ہیں، جو اپنی گواہیوں میں راست بازی پر قائم رہتے ہیں، اور جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں، یہ لوگ عزت کے ساتھ جنت کے باغوں میں رہیں گے. اگر آپ رکوع دیکھ لیجئے، پہلا رکوع سورہ معارج کا، تو عزت سے جنت میں رکھے جانے والوں کی جو فہرست ہے، اس کے شروع میں بھی نماز، الذین ہم علی صلاتہم داعمون والذین ہم علی صلاتہم یحافظون. نمازوں میں دوام کرتے ہیں، نمازوں میں حفاظت کرتے ہیں. شروع بھی نماز اور آخر بھی نماز. نماز جنت کی کنجی ہے، نماز جنت کی کنجی ہے. نماز دین کا ستون ہے، دین کا رکن ہے. اس کے بغیر دین کی عمارت بھی تعمیر نہیں ہوتی، اور جنت کے گھر کی تعمیر بھی ممکن نہیں ہوتی. اسی لیے آپ نے فرمایا تھا، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز کی کیا بات کرتے ہو، اس میں تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے. نماز کے حوالے سے وہ بڑے پیارے الفاظ ہیں حدیث کے، طویل حدیث ہے، اسے آپ کے ساتھ مفہوم شیئر کروں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، گویا حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، کہ میرا بندہ جب فرض عبادت کرتا ہے، یعنی فرض نماز پڑھتا ہے، تو اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دیتا ہوں. میرا بندہ جب فرض عبادت کرتا ہے تو میں اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دیتا ہوں، اور میرا بندہ جب فرض سے بڑھ کے نفل عبادت کرتا ہے تو پھر میں اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں. فرض کے بدلے بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اور نفل کے بدلے پھر اللہ بندے سے محبت کرتا ہے. اس کے بعد دو احادیث ہیں، ملتے جلتے معاملے ہیں. آپ نے فرمایا کہ جب وہ میرا محبوب بن جاتا ہے، ایک حدیث کے الفاظ ہیں، پھر اللہ فرماتے، پھر میں جبرائیل سے کہتا ہوں کہ فلاں سے میں محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو، اور جبرائیل اس سے محبت کرتے ہیں. پھر جبرائیل فرشتوں سے کہتے ہیں، فلاں سے اللہ محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو، اور فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوں اس شخص کی محبت ساری مخلوق کے دل میں رکھ دی جاتی ہے. اور ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب اللہ بندے سے محبت کرتا ہے تو پھر اللہ فرماتے ہیں، میں کیا کرتا ہوں کہ جب میں پھر اپنے بندے سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ حق کے علاوہ کچھ نہیں تھامتا، میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ حق کے علاوہ اور کسی رستے پہ نہیں چلتا، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، وہ حق کے علاوہ کچھ نہیں دیکھتا، میں اس کی زبان بن جاتا ہوں، وہ حق کے علاوہ کچھ نہیں بولتا. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اللہ سے اللہ کی محبت کثرت سے مانگا کرے، اور اللہ کی محبت والے عمل جانا، فہرست بنایا اور ان کو اپنانے پہ بہترین کوشش اور صحیح کیا کرے. بس کیا بات ہے کہ یہ منکرین دائیں بائیں سے گروہ در گروہ تمہاری طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں. کیا ان میں سے ہر ایک یہ لالچ رکھتا ہے کہ وہ نعمت بھری جنت میں داخل کر دیا جائے گا؟ ہرگز نہیں. ہم نے جس چیز سے ان کو پیدا کیا یہ اسے خود جانتے ہیں. نہیں، میں قسم کھاتا ہوں مشرقوں اور مغرب کے مالک کی، ہم اس پر قادر ہیں کہ ان کی جگہ ان سے بہتر لوگ لے آئیں، اور کوئی ہم سے بازی لے جانے والا نہیں ہے. لہٰذا انہیں ان کی بےہودہ باتوں اور اپنے کھیل میں پڑا رہنے دو، یہاں تک کہ اپنے اس دن کو پہنچ جائے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، جب یہ اپنی قبروں سے نکل کر اس طرح دوڑے جا رہے ہوں گے جیسے اپنے بتوں کے آستانوں کی طرف دوڑ رہے ہیں. ان کی نگاہیں جھکی ہوں گی، ذلت ان پر چھا رکھی ہوگی. وہ دن ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن کے خوف اور حزن اور غم سے بچا لینا. اللہ اس دن کی ذلتوں، رسوائیوں، گھبراہٹوں سے بچا لینا. اللہم آنس وحشتی قبری، اللہم آنس وحشتی حشری.
سورہ نو مکی سورت دو رکوع 28 آیات ترتیب کے اعتبار سے 71 نمبر پر اس کا تذکرہ اس حوالے سے کہ سورہ نو میں حضرت نو علیہ السلام کا قصہ ایک دفعہ پھر دہرایا جا رہا ہے اور ابتدائی دور کی مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف بھیجا اس ہدایت کے ساتھ کہ اپنی قوم کے لوگوں کو خبردار کر دے قبل اس کے کہ ان پر دردناک عذاب آئے. اس نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، میں تمہارے لیے ایک صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں، میں تمہیں آگاہ کرتا ہوں، اللہ کی بندگی کرو، اس سے ڈرو، میری اطاعت کرو، اللہ تمہارے گناہوں سے درگزر کرے گا اور تمہیں ایک وقت مقرر تک باقی رکھے گا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کا مقرر کیا ہوا وقت جب آ جاتا ہے تو پھر ٹالا نہیں جاتا سکتا. کاش تمہیں اس کا علم ہو. اس نے عرض کی، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کے لوگوں کو شب و روز پکارا، کتنے سال؟ 950 سال، نا 650 سال پہلے اور 300 سال طوفان نوح کے بعد، مگر میری پکار نے ان کے فرار ہی میں اضافہ کیا، اور جب بھی میں نے ان کو بلایا تو انہیں کہ تو انہیں معاف کر دے تو انہوں نے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں اور اپنے کپڑوں سے اپنے منہ ڈھانک لیے اور اپنی روش پر اڑ گئے اور بڑا ہی تکبر کیا. پھر میں نے ان کو ہانکے پکارے دعوت دی، پھر میں نے اعلانیہ ان کو تبلیغ کی، چپکے چپکے بھی سمجھایا. میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگ لو، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم سے آسمان سے خوب بارشیں برسائے گا. دیکھا توبہ اور استغفار کی برکات کیا ہوتی ہیں، آسمان سے تم پر خوب بارشیں برسائے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا. تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اللہ کے لیے تم کسی وقار کی توقع ہی نہیں رکھتے، حالانکہ اس نے طرح طرح سے تمہیں بنایا. کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے کس طرح 7 آسمان تہ بتہ بنائے اور ان کو چاند کو نور اور سورج کو چراغ بنایا، اور اس نے تمہیں زمین سے عجیب طرح اگایا، پھر وہ تمہیں زمین میں واپس لے جائے گا اور اس سے یکا یک تمہیں نکال کھڑا کرے گا، اور اللہ نے زمین کو تمہارے لیے فرش کی طرح بچھا دیا تاکہ تم اس کے اندر کھلے راستوں میں چلو. نوح علیہ السلام نے کہا، میرے رب، انہوں نے میری بات رد کر دی اور انہوں نے رئیسوں کی پیروی کی جو مال اور اولاد پکڑ زیادہ نامراد ہو گئے تھے. ان لوگوں نے بڑا بھاری مکر کا جال پھیلا رکھا ہے. انہوں نے کہا ہرگز نہ چھوڑو اپنے معبودوں کو، نہ چھوڑو ود کو، سوا کو، یغوز کو، یعوق کو، نصر کو. انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا، اور تو بھی ان ظالموں کی گمراہی کے سوا ان کو کسی چیز میں ترقی نہ دے. اپنی خطاؤں کی بنا پر وہ غرق کیے گئے. قومیں غرق کیوں ہوتی ہیں؟ چاہے بے حیائی، فحاشی، عریانی، ظلم، زیادتی کے سیلابوں میں غرق ہوں یا کسی بھی چیز کے سیلاب میں، قومیں غرق ہمیشہ اپنی خطاؤں کی بنیاد پر ہوتی ہیں. آگ میں جھونک دیے گئے. پھر انہوں نے اپنے لیے اللہ سے بچانے والا کوئی مددگار نہ پایا. نوح علیہ السلام نے کہا، میرے رب، ان کافروں میں کوئی زمین میں بسنے والا نہ چھوڑنا، اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور ان کی نسل سے بھی جو پیدا ہوگا بدکار اور سخت کافر ہی ہوگا. میرے رب، مجھے اور میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہے، اور سب مومن مردوں اور عورتوں کو معاف فرما دے، اور ظالموں کے لیے ہلاکت کے سوا کسی چیز میں اضافہ نہ کر. حضرت نوح علیہ السلام کی سنت پتہ چل رہی ہے کہ وہ صرف اپنے لیے نہیں، مومن مردوں اور عورتوں کے لیے بھی دعا کرتے نظر آتے ہیں. اور یہ حکم خداوندی بھی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، کیونکہ ہمیں پتا ہے نا کہ مومن جو دوسرے مومن کو بہترین تحفہ دے سکتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ بہترین تحفہ دعا کا تحفہ ہے. اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ ایک مومن کی دعا اپنی دعا کی بنسبت وہ زیادہ قبول ہوتی ہے جو وہ دوسرے کے حق میں کرتا ہے. لیکن شیطان ہمیں بسا اوقات اکساہٹوں میں ڈال دیتا ہے اور ہمیں بخل میں ڈال دیتا ہے اور کہتے ہیں اپنی اور اپنی اولادوں کے لیے تو کرنے کا وقت نہیں ہے، دوسروں کے لیے کہاں کرنی ہے. تو یہ حدیث ذہن نشین کر لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک مومن کسی دوسرے مومن کے حق میں دعا کرتا ہے تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کے پیچھے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے. جتنی دیر وہ دوسرے مومن کے لیے دعا کرتا ہے اتنی دیر ایک فرشتہ اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے. اور جب وہ کہتا ہے آمین تو فرشتہ کہتا ہے یہ سب تیرے لیے بھی، اور فرشتہ آمین کہہ دیتا ہے. تو یہ ہے دوسروں کے لیے دعا کرنے کا انعام اللہ کی طرف سے، کہ اس کے حق میں فرشتوں کی دعائیں آمین کہہ کر قبول کر لی جاتی ہیں. اللہ ہمیں اس دل کی تنگی سے بچائے اور ہمیں سب کو اپنی اجتماعی دعا میں شامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات.
सूरा अल जिन, मक्की सूरा 2 रकुआ 28 आयात तरतीब के एतबार से 72nd नंबर पर आने वाली सूरत है। इसमें जिनों का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान सुनने का तस्करा, इस हवाले से इस सूरत का नाम और इसका शान नजूल हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला रुदात बताते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए थे बाजारे उकाज में, और बाजारे उकाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की, और नमाज अदा करने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज अदा की तो नमाज की अदायगी के दौरान हमें पता चलता है कि वहां पर आप कुरान की आयात की तलावत कर रहे थे, तो वहां पे जिनों का एक गिरोह आया और जिनों की एक नफरी आई और उन्होंने कुरान सुना, तो यहां पर इसका तस्करा किया गया। इसके अलावा भी हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलावत को जिन्होंने सुना, जैसे हमने सूरह अहकाफ में पढ़ा था कि आप बनू सकीफ की तरफ जब तशरीफ ले गए थे और आप परेशान थे और गमजदा थे और उन्होंने मानने से इनकार किया था और पत्थर बरसा के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान किया था, तो नखला के मकाम पर आपकी तलावत को जिन्नात ने सुना था और वहां पे उसका तस्करा किया गया था। इसके अलावा सूरह रहमान में भी मैंने आपको बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह रहमान सुना रहे थे और हम खामोशी से सुन रहे थे, तो आपने फरमाया कि क्या बात है, मैं तुमसे वो जवाब नहीं सुनता कि जब मैंने जिन्नात को सूरह रहमान सुनाई तो जो जवाब उन्होंने दिया। इससे अलग मौकों पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिन्नात से मुलाकात का तस्करा मिलता है। बुखारी में एक वाक्य आता है कि सहाबा ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कौन है जो मेरे साथ जिन्नात की मुलाकात पे चले। अब सहाबा इकराम का हाल देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने शदाई और ऐसे जैसे साये की तरह साथ रहने का शौक और इतना कुर्ब का शौक कि जिन्नात की मुलाकात पे भी ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले गए। सहाबा फरमाते हैं कि आपने हम एक जगह पर रोक दिया और कहा कि तुम लोग यहां रुको और आप आगे खुद अकेले तशरीफ ले गए, और सहाबा ने बताया कि फिर बड़े बड़े सिरों वाले कुछ लोग थे किसी खास कबीले का नाम लेके कि उनके साथ उनकी शक्लें और हुलिये भी मिलते थे, उन्होंने बड़ी बड़ी पगड़ियां भी अपने सिरों पे पहनी हुई थी। उन्होंने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेर लिया और आप बहुत देर उनके साथ कोई बात करते रहे, और फिर जब आप तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जिन थे और ये अपने मुकदमे का फैसला करवाने के लिए मेरे पास आए थे। तो गोया बहुत से वाक्यात कुरान में भी और हदीस में मौजूद हैं जहां पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिनों के साथ तस्करा और एनकाउंटर जो है वो उसकी रुदादें मौजूद हैं। तो बहरहाल अगर जिनों के हवाले से मैं थोड़ा सा तारुफ करवा दूं सूरह जिन से पहले, तो जिन बाकायदा एक मखलूक है, जो बहुत दफा लोग कहते हैं ना, कुछ जिन वाले लोग कहते हैं कि नहीं जी ये सिर्फ ओहाम है, ये सुपरस्टिशंस है, कोई नहीं होते जिन शिन, नहीं, जिन बाकायदा एक मखलूक है। हाँ वो भूत प्रीत चुड़ेले डायने वो नहीं होती हैं, लेकिन जिन और जिननिया मुजक्कर मुअन्नस बाकायदा एक मखलूक हैं, दे एक्चुअली एग्जिस्ट एंड इट इज बाकायदा अल्लाह की एक मखलूक। और फिर जिन जो है हमें पता चलता है कि ये नारी मखलूक है, फरिश्ते नूरी मखलूक है, सबसे पहले फरिश्ते बनाए गए थे और ये नूरी मखलूक है, उसके बाद जिन बनाए गए थे और ये नारी मखलूक है, और फिर इंसान खाकी मखलूक है। आग से बनने का तस्करा तो शैतान भी जिन था ना, फकाना मिनल जिन्नी व फसकाना मरी रब्बी, शैतान भी जिनों में से था, बहुत इबादत गुजार था, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी करके फिर ये रांदाए दरगाह हुआ था। और उसने खुद कहा था खलकतनी मिन नारिन व खलकता हूं मिन तीन, कि तूने मुझे आग से बनाया और इसको तूने मिट्टी से बनाया, तो ये नारी मखलूक है। और जिनों के बारे में हमें कुरान में भी ये पता चलता है कि जिन इंसानों से पहले तख्लीक किए गए थे। मसलन अल्लाह ने कुरान में फरमाया वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, तो पहले जिनों का नाम तख्लीक में लिया गया और फिर इंसानों का। और वैसे भी पता चलता है सूरह बकरा में जब तख्लीक आदम का तज़किरा अल्लाह सुबहाना ताला ने इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा अल्लाह ने फरिश्तों को बताया था, तो फरिश्तों ने क्या कहा था, अताजलु फीहा मैं युफ्सिदु फीहा व यस्फिकुद दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहमदिका व नुक़द्दिसु लक, अल्लाह जमीन में ऐसा बनाना चाहता है एक और मखलूक जो फितना फसाद करेगा। पहले जिन आबाद थे, वो वहां पे कत्ल और वहां पे खूनरेजी करते थे, एंड दैट इज व्हाट द एंजल हैड सीन। तो जिन इंसानों से पहले तख्लीक किए गए थे, फिर इंसान तख्लीक किए गए थे। और हदीस हमें ये बताती है कि जिन पहले जमीन में आबाद थे, अल्लाह सुबहाना ताला ने जब इंसानों की तख्लीक का इरादा किया था तो फरिश्तों को फिर हुक्म दिया गया था, और फरिश्तों ने फिर जिन्नात को हांक कर सहराओं
डेजर्ट्स और समुद्रों की तरफ इनको हांक दिया था। और इसकी तस्दीक वो भी पता चलती है ना कि शैतान जो है वो अपना तख्त लगा के समुन्दर पर बैठता है और अपने हरकारों से रिपोर्ट लेता है अपने एजेंट से, तो वो समुन्दर पर तख्त लगाता है। तो जिन्नात जो है उनको सहराओं और समुन्द्रों की तरफ हांक दिया गया था जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन में जानशीन और खलीफा बना के भेजने का इरादा किया गया था। तो ये जिन जो हैं ये मुजक्कर और मुअन्नस भी हैं, जिन जो हैं ये बूढ़े बच्चे जवान हर उम्र के भी होते हैं, और जिन जो हैं वो मुसलमान और काफिर भी होते हैं, नेक और बद भी होते हैं, और जिन इंसानों के कब्जे में भी आते हैं। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि मुसलमान और नेक जिन जो हैं वो जादूगरों, काहिनों और आमिलों के कब्जे में नहीं आते, सिर्फ गुनाहगार काफिर और सरकश जिन जो हैं वो आमिलों के कब्जे में आते हैं। सो काबू करने वाला भी काफिर और काबू में आने वाला भी काफिर, ये सारा गोरख धंधा जो है ये कुफर का धंधा है। और जिनों के हवाले से लोग बहुत ज्यादा खौफजदा होते हैं और डरते हैं, लेकिन जिनों की जो सलाहियतें हैं वो ये जरूर है कि टाइम और डिस्टेंस जो है ना वो बहुत आसानी से वो तय कर लेते हैं। लेकिन एक जिन मेंटली जो है वो एक फुल ग्रोन एडल्ट जिन जो है वो इंसान के 10 साल के बच्चे की जेनी हालत रखता है। इसलिए जिन बजाते खुद इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, इल्ला ये कि वो अपने आमिलों और अपने जो नजूमी काहिन बाबे हैं ना उनकी मदद से वो कुछ ना कुछ कर सकते हैं, लेकिन जिन बजाते खुद इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। और जिन चूंकि मखलूक वाले एक मखलूक है, ये साहिब इख्तियार मखलूक है और ये खाते पीते भी हैं। जिन्हों की खुराक जो है वो हड्डियां हैं और जिन्हों के जानवरों की खुराक जो है वो हमारे जानवरों का लीद और गोबर है। गोया इंसान अशरफुल मखलूकात है। और जिन लतीफ होते हैं, बारीक होते हैं, वो हमें देख सकते हैं लेकिन हम उन्हें नहीं देख सकते। और लताफत की वजह से वो अपना हुलिया और अपनी हैयत भी चेंज कर सकते हैं। मसलन जिन वो कुत्ते की शक्ल में भी आने का तस्कर है और सांप की शक्ल में जिन्हों के आने का तस्कर है। हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई सांप को देखे और उसे मारने लगे तो उसे पहले ललकारो। ललकारो का मतलब है कि उसको आगाह करो कि तुम उसको हमला करने लगे हो। क्यों? क्योंकि अगर वो जिन हुआ तो वो वहां से भाग जाएगा, और अगर वो सांप हुआ और वो वहां से ना भागा तो फिर उसे मारो। तो लिहाजा जिन शक्ल बदल के भी आ सकते हैं। और फिर ये कि जिन जो है उनको वो आमिल, मैं आपको सूरह बकरा में बड़ी वजाहत से बता चुकी हूं कि कैसे वो आमिल उनको गंदे ना पाकी और कुरान की नाउजुबिल्ला गुस्ताखी के कामों के साथ वो चिल्ले वगैरह करके जिन्हों को काबू में करते हैं। और फिर इनको काबू में करने के बाद वो लोगों को सताने के लिए, एक तो गैब को फालूम करने के लिए, फिर जादू और कहानत करने के लिए, और फिर दूसरी बात है लोगों को सताने के लिए। वो जो कभी लोग आवाजें सुनते हैं, खून के छींटे वगैरह सुनते हैं, चीजें गुम हो जाती है, कोई शोर आता है, कोई धक्का वगैरह दे दिया जाता है, ये सताने के लिए जिन्नात को इस्तेमाल किया जाता है। और या फिर ये कि जिन जो है उसको जिस्म में जो आमिल है उसको उस शख्स के जिस्म में हलूल और दाखिल करने का तरीका सिखा देता है वो। और जिन जो है वो इंसान के ऊपर काबू करता है जब वो बहुत शदीद खौफ में होता है, बहुत ज्यादा डर और खौफ में होता है, शदीद नापाकी की हालत में होता है, अल्लाह की शदीद नाफरमानी की हालत में होता है, और या फिर ये कि जिस्मानी तौर पर भी, आसाबी तौर पर भी कमजोरी का शिकार होता है। और जिन्नात से बचने के लिए हम तरीकाकार जादू के तोड़ का सूरह बकरा में बहुत वजाहत से पढ़ चुके हैं, वहां पर आप उसको फिर से रेफर कर सकते हैं। तो गोया हाँ जी, और ये भी याद रखियेगा कि जिन इंसानों के बिया के पास तो जिन्नों के आने का तस्करा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मैंने इतनी रुदातें बताई, हजरत इब्राहिम के पास और हजरत सुलेमान के कब्जे में तो जिन था, इफ्रीतु मिनल जिन का भी तस्करा आता है। और जिन जो हैं वो पाबंदे सलासल रखे जाते थे और वो गोते लगाते थे और महल बनाते थे और बड़ी बड़ी देगें और आसियात और वो सारा कुछ करते थे, और फिर उनसे हैकले सुलेमानी की तामीर भी करवाई गई थी। हजरत इब्राहिम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी जिन्नात के आने का तस्करा जो अहले किताब की जो किताबें हैं इसराइलियात उसमें मौजूद है। लेकिन किसी भी किताब में और कुरान में और हदीस में कहीं भी जिन्नात के अपने नबियों का तस्करा नहीं है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, कोई तस्करा नहीं किया गया, नबी थे नहीं हम कुछ नहीं जानते, लेकिन वो इंसानों के नबियों के पास बहरहाल आके दीन सीखते हैं। और कुछ उलमाए कराम के पास भी, सवालहीन के पास भी जिन्हों के आने का तस्करा बहर कैफ मिलता है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहो मेरी तरफ वही भेजी गई है कि जिनों के एक गुरुओं ने गौर से सुना, फिर जाकर अपनी कौम के लोगों से कहा, हमने एक बड़ा अजीब कुरान सुना है जो राह रास की तरफ रहनुमाई करते। गोया एक बात याद रखिएगा, सूरह अहकाफ में भी और यहां पर भी, जब जिनों ने कुरान सुना था तो सिर्फ लेके बैठ नहीं गए थे, उस कुरान का तारुफ भी करवाया था। आपने और मैंने तो मिलकर 29 सिपारे पढ़ लिए, हम तो आज 29वां सिपारा पढ़ रहे हैं। तो ये जो 29 सिपारे पढ़े हैं ना, अब इसका तारुफ जरूर करवाइए। हमने रमजान में कुरान सुना है, हमने रमजान में दौरे कुरान सुना है, आओ तुम भी उसे सुन लो। आज भी लोगों को दावत दीजिएगा, इंशाल्लाह कल हम जहन्नुम और परसों हम जन्नत के नजारों पर बात करेंगे, तो लोगों को दावत दीजिए। हमने कुरान सुना है जो राह रास की तरफ रहनुमाई करता है, इसलिए हम उस पर ईमान ले आए, और अब हम हरगिज अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगे। और ये कि रब की शान बहुत आला है, गोया कुरान सुनने के बाद किस चीज से बाज आना है, शिर्क से बाज आना है, तौहीद पर जमना है। आला और अरफा है, उसने किसी को बीवी या बेटा नहीं बनाया। और ये कि हमारे नादान लोग अल्लाह के बारे में बहुत खिलाफ हक बातें कहते रहते हैं। और ये कि हमने समझा था कि इंसान और जिन कभी खुदा के बारे में झूठ बोल ही नहीं सकते, और इंसानों में कुछ जिनों के कुछ लोग पनाह मांगा करते थे, और इसी तरह उन्होंने जिनों का गरूर ज्यादा बढ़ा दिया। तो आपको पता है कि पुराने जमाने में वो जब किसी सहरा में घुसते थे तो लोग जो वो सफर करने वाले लोग होते थे, वो काफिले का सरदार जो होता था वो उस सहरा के जिनों के सरदार से पनाह मांगता था। तो इससे जिन जो है ना, हालांकि इंसान अशरफुल मखलूकात है, लेकिन जिन जो है वो गरूर में आ गए। और ये कि इंसानों ने भी वही गुमान किया था जैसा तुम्हारा गुमान था, कि अल्लाह किसी को रसूल बनाकर नहीं भेजेगा। और ये कि हमने आसमान को टटोला, ये जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले देखा, फील किया, और उन्होंने सेंस किया कि आसमान ने दुनिया की हिफाजत, क्योंकि कुरान को लोहे महफूज से आसमान ने दुनिया पर उतारा गया था ना नबूवत से पहले, और फिर यहां से गाहे बगाहे 23 साल में कुरान मुंतकिल किया गया। तो फिर जिन्होंने कहा कि हमने तो आसमान को टटोला और देखा तो वो तो पहरेदारों से पटा पड़ा है और शहाबे साकिब की बारिश हो रही है। और ये कि पहले तो हम सुनगुन लेने के लिए आसमान में बैठने की जगह पा लेते थे, मगर अब जो चोरी छुपे सुनने की कोशिश करता है वो अपने लिए घाट में शहाबे साकिब लगा पाता है। और ये हमारी समझ में नहीं आता था कि आया जमीन वालों के साथ कोई बुरा मामले का इरादा किया गया या उनके रब ने उन्हें राह रास्त दिखाना चाहिए। और ये कि हम में से कुछ लोग सवाले हैं और कुछ उससे परोतर हैं, हम मुख्तलिफ तरीकों में बटे हैं। और ये कि हम समझते थे कि ना हम जमीन में अल्लाह को आजिज कर सकते हैं और ना भाग के उसे हरा सकते हैं। और ये कि जब हमने हदायत की तालीम सुनी तो हम उस पर ईमान ले आए, अब जो कोई अपने रब पर ईमान लाएगा उसे हक तलफी का जुल्म और खौफ नहीं होगा। और ये कि हम में से कुछ मुस्लिम अल्लाह की अतात गुजार हैं और कुछ हक से मुनहरिफ हैं, तो जिन्होंने इस्लाम की अतात का रास्ता इख्तियार कर लिया उन्होंने निजात की राह ढूंढ ली, और जो हक से मुनहरिफ हैं वो जहन्नुम का ईंधन बनने वाले हैं। इनसे कहो मुझ पर भी वही की गई है कि लोग अगर राह रास पर साबित कदमी से चलते तो हम उन्हें खूब सैराब करते, रब्बना सब्बित अक़दामन, ताकि इस नेमत से उनकी आजमाइश करें, और जो अपने रब के जिक्र से मुंह मोड़ेगा अल्लाह उसको सख्त अजाब में मुब्तिला करेगा। रब्बी आइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादते। और ये कि मस्जिदें अल्लाह के लिए हैं, लिहाजा उनमें अल्लाह के साथ किसी और को ना पुकारो। और ये कि जब अल्लाह का बंदा उसको पुकारने के लिए खड़ा हुआ तो लोग उस पर टूट पड़ने के लिए तैयार हो गए। उनसे कहो मैं तो अपने रब को पुकारता हूँ, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करता। कहो मैं तुम्हारे लिए ना किसी नुकसान का इख्तियार रखता हूँ ना भलाई का। कहो मुझे अल्लाह की गिरफ्त से कोई नहीं बचा सकता और ना मैं उसके दामन के सिवा कोई जाए पना पा सकता हूँ। मेरा काम इसके सिवा नहीं है कि अल्लाह की बात और उसके पैगाम पहुंचा दूं। अब जो भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानेगा उसके लिए जहन्नुम की आग है, और ऐसे लोग इसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। ये लोग अपनी इस रविश से बाज नहीं आएंगे, यहां तक कि जब उस चीज को देख ले जिसका उनसे वादा किया जा रहा है तो उन्हें मालूम हो जाएगा कि किसके मददगार कमजोर और किसका जत्था तादाद में कम है। कहो मैं नहीं जानता जिस चीज का वादा तुमसे किया जा रहा है वो करीब है या मेरा रब उसके लिए कोई लंबी मुद्दत फरमाता है, वो आलिमुल गैब है।
अपने गैब पर किसी को मुत्तले नहीं करता सवाए उस रसूल के जिसे उसने गैब का कोई इल्म देने के लिए पसंद कर लिया हो। जब वही आती है तो कैसे आती है, उसके आगे और पीछे वो मुहाफिज लगा देता है। याद रखिएगा, हजरत जिब्राइल जब वही देने के लिए आते थे तो वो तन्हा नहीं आते थे, उनके साथ फरिश्तों का एक गिरोह आता था। जैसे मलिकुल मौत के साथ भी फरिश्ते आते हैं ना, वैसे हजरत जिब्राइल के साथ भी फरिश्ते आते थे ताकि वही की हिफाजत की जाए। वो उनके आगे और पीछे आते ताकि वो जान लें कि उन्होंने अपने रब के पैगामात पहुंचा दिए और वो उनके पूरे माहौल का अहाता किए हुए और एक एक चीज को उसने गिन रखा है। सदकल्लाहुल अजीम। सूरा अल मुज़म्मिल मक्की सूरत, दो रकुआत 20 आयात, तरतीब के एतबार से 73 नंबर पर आने वाली सूरत है। पहली ही आयत में अल मुज़म्मिल के अल्फाज इसके नाम की वजह हैं और जमाना नजूल अगर देखा जाए तो ये तीसरे नंबर पर आने वाली वही। दोहरा लीजिए, पहली वही सूरा अलग की आयात, दूसरी वही सूरा नून या सूरा कलम की आयात और तीसरी वही सूरा अल मुज़म्मिल की आयात। और इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल इब्तदाई वही के दौर में रात की इबादत और तहज्जुद की तरफ माइल किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल मुज़म्मिलु कुम अल-लैल इल्ला क़लीला। ए ओढ़ लपेट कर सोने वाले। आपको पता है कि पहले तो रात की इबादत का उस तरह तसव्वुर नहीं था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत दी गई तो पहले दो नमाजें, रात की एक नमाज और दिन की नमाज फर्ज की गई थी और फिर शबे मेराज पर पंजगाना नमाजें, 50 नमाजें दी गई थी और घटा के 5 कर दी गई थी और फिर कहा गया था ये 5 ही गोया तुम्हारी 50 के बराबर। ये पंजगाना नमाज का हुक्म शबे मेराज पर दिया गया था। तो ये इब्तिदा वही तीसरी दफा जब वही आई तो अल्लाह सुभान व तआला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमा रहे कि अब लंबा ओढ़ लपेट के सोने का वक्त नहीं है। अब ये वो वक्त नहीं है कि आप ओढ़ लपेट के सोते रहें और लंबी तान के सोते रहें। अब तो आपके ऊपर नबूवत की जिम्मेदारी पड़ गई है। अब तो वकी की तालीमात को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी है, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के दीन की हाकमियत के कयाम की जिम्मेदारी है। तो क्या करें, अब रात को नमाज में खड़े रहा करो मगर काम आधी रात, या उससे कुछ कम कर लो या उससे कुछ ज्यादा बढ़ा लो। और कुरान कैसे पढ़ो, रत्तिलिल कुरान तरतीला, कुरान को रुक रुक कर ठहर ठहर के पढ़ा करो। जिस जात ने कुरान नाजिल किया, जिसका ये कलाम है और जिस पर ये नाजिल हुआ है, उनको कुरान की तलावत का तरीका बताया जा रहा है। जिसका कलाम है और जिन पर नाजिल किया जा रहा है, उनको तलावत कुरान का तरीका बताया जा रहा है कि इसको रुक रुक कर ठहर ठहर के पढ़ो। कुरान को जल्दी से पढ़ना कुरान की तलावत के अदब के मुताबिक नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान के हुक्म के बाद रुक रुक कर ठहर ठहर के पढ़ते थे। ऐसे आयशा रजी अल्लाह तआला ना फरमाती है, हर लफ्ज का हक अदा करते थे, हर लफ्ज को खींच के उसका हक अदा करते थे। जहां जहन्नुम की आयात आती थी तो जहन्नुम से निजात की दुआएं मांगते थे, जन्नत की आयात आती थी तो जन्नत के हसूल की दुआएं मांगते थे, बख्शिश का तस्करा आता था तो गुनाहों की बख्शिश और तौबा इस्तगफार का मामूल अपनाते थे। तो कुरान को रुक रुक कर ठहर ठहर के पढ़ना हुक्म खुदाबंदी है और यही हक्का तिलावत ही है। लेकिन आज हम अगर देखें तो वो कुरान खानी की जो महफिलें होती हैं और कुरान की जो नशिस्तें कायम की जाती हैं, उसमें बहुत दफा आपने खवातीन को देखा होगा कुरान पढ़ती हैं, अपना सिपारा पढ़ती हैं और सिपारा रखने के बाद बड़े फखर से आके अपने साथ वाली को, वो जो भी पढ़ रही होती है, उसे कहती है तुम्हारा अभी खत्म नहीं हुआ, मैं तो माशाल्लाह 20 मिनटों में सिपारा खत्म कर लेती हूँ। 20 मिनटों में, अव्वल मैं आपको बताऊं कि सिपारा अगर सही तजवीज, सही गना, सही तलफ्फुज, सही अंदाज से अगर हक्का तिलावत ही के साथ रत्तिलिल कुरान तरतीला करके पढ़ा जाए तो 20 मिनट में अव्वल सिपारा पूरा नहीं होता। और फिर उसके बाद आप देखें कि एक वो चीज जो वैसे कुरान के अहकामात के मुताबिक ही नहीं है, उस पर फखर करना, उस पर इतराना, उस पर गरूर और तकब्बुर करना, किसी को अपने से हकीर समझना। और फिर सिर्फ ये नहीं है, इसमें रिया भी है, इसमें दिखावा भी है, इसमें नमूदो नुमाइश भी है। मतलब आप देखें कि एक छोटा सा जुमला है, वो जो कहा जाता है ना कि बात करने से पहले इंसान को सोच लेना चाहिए कि मैं बोलने क्या लगाऊं, कई दफा एक जुमले के अंदर इतने बड़े बड़े कबीर रवैये और इतने बड़े बड़े कबीरा गुनाह होते हैं कि हम रियलाइज ही नहीं करते कि ये जुमले के पीछे बैकग्राउंड में कितना कुछ गलत।
अल्लाह हमें अपना लगातार कड़ा मुहासबा करने और अपनी जबान को काबू में रखने और हर किस्म के तकब्बुर से बचने और कुरान के अहकामात को थामने की तौफीक अता फरमाए। हम तुम पर एक भारी कलाम नाजिल करने वाले हैं तो फिर क्या है, दर हकीकत रात का उठना नफ्स पर काबू पाने के लिए बहुत कारगर है और कुरान ठीक पढ़ने के लिए ज्यादा मौजू है। दिन के औकात में तो तुम्हारे लिए बहुत सी मसरूफियात हैं, अपने रब के नाम का जिक्र किया करो, सबसे कटकर उसी के होकर रहो, वो मशरिक और मगरिब का मालिक है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं, लिहाजा उसी को अपना वकील बना लो और जो बातें जो ये लोग बना रहे हैं उन पर सब्र करो, शराफत के साथ उनसे अलग रहो। इन झुटलाने वाले खुशहाल लोगों से निमटने का काम ना तुम मुझ पे छोड़ दो और उन्हें जरा कुछ देर इसी हालत में रहने दो, हमारे पास उनके लिए भारी बेड़ियां हैं, अस्तग़फिरुल्लाह, और भड़कती हुई आग है, अल्लाहुम्मा चिरना मिनन्नार, खलक में फंसने वाला खाना है, रब्बना सिरफन्ना अज़ाब जहन्नुम, और दर्दनाक अज़ाब है। जहन्नुम में सिर्फ एक अज़ाब नहीं है, बहुत मल्टीफोकल अज़ाब। ये उस दिन होगा जब जमीन और पहाड़ लरज उठेंगे, पहाड़ों का हाल ऐसा हो जाएगा जैसे रेत के ढेर हैं जो बिखरे जा रहे हैं। तुम लोगों के पास हम उसी तरह एक रसूल तुम पर गवाह बना के भेज रहे हैं जिस तरह हमने फिरौन की तरफ भेजा था, फिर देख लो फिरौन ने रसूल की बात ना मानी तो हमने उसको बड़ी सख्ती से पकड़ा। मुशकी ने मक्का को झंझोड़ा जा रहा है ना, अगर तुम माने से इनकार करोगे तो उस दिन से कैसे बच जाओगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा, जिसकी सख्ती से आसमान फटा जा रहा होगा। अल्लाह का वादा तो पूरा होकर रहना है, ये एक नसीहत है। अब जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ जाने का रास्ता इख्तियार कर ले। अल्लाह ये अहकामात, ये तालीमात, ये नजारे देखकर अल्लाह हम भी तेरी तरफ आना चाहते हैं। अल्लाह हमें रजू करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हमें पलटने वाला बना, अल्लाह तेरी तरफ पलटें, तेरी तरफ पलटें तो हमें थाम लेना, अल्लाह हमें अपना बना लेना, अपने रंग में रंग लेना, हमारे सीनों को हमारे घरों को अपने कुरान के नूर से मुनव्वर कर देना। अल्लाह हमें ऐसा बना दे कि तू हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हमें ऐसा बना दे कि हम तुझे पसंद आ जाए। अल्लाहुम्मा जालनी मिन अत्तवाबीना व जालनी मिन अल्मुततअखिरीन, रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। तुम्हारा रब जानता है तुम कभी दो तिहाई रात के करीब और कभी आधी रात और कभी एक तिहाई रात इबादत में खड़े रहते हो। आपको पता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तवील तहज्जुद और तवील कयाम करते थे। आपके तो तहज्जुद का हाल हमें पता चलता है, सहाबा इकराम फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहज्जुद की कैफियत तो ये होती थी कि आप एक रकत में बहुत दफा सूरा बकरा, फिर आगे सूरा इमरान, फिर अगली में सूरा निसा, फिर सूरा मायदा, और इतना तवील कयाम कि आपके पांव मुबारक सूज जाते थे, वरम आ जाता था। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आपका हाल ये होता था कि आपकी एड़ियां फट जाती थी, उनसे खून बहने लगता था। और फिर जब सहाबा इकराम फरमाया करते थे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने आप को इतनी इतनी मुसीबत में और इतनी इतनी मुशक्कत में क्यों डालते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे क्या तुम ये नहीं चाहते कि मैं अल्लाह का क्या बनूं, अब्दन शकूरा, अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा बन जाऊं। अल्लाह हमें भी शुक्र के तरीके सिखा। अल्लाह वो जो तूने हमें सेहत दी है, तूने हमें कुशादगियां दी हैं, तूने हमें इतने खुले घर दिए, अल्लाह बेहतरीन हालात दिए, अल्लाह सिर्फ लंबी तान के सोने वाला नहीं, अल्लाह वो सहरी के औकात में, वो बरकत वाले औकात में जब तू दुआओं की कबूलियत का ऐलान करता है, जब तू गुनाहों की बख्शिश के परवाने अता करता है, तो अल्लाह हमें तहज्जुद में कयाम करने की तौफीक अता फरमा, और अल्लाह हमें उस तहज्जुद में हमें इस कामत और उसमें ठहराओ अता फरमा। तुम्हारा रब जानता है तुम कभी दो तिहाई रात के करीब और कभी आधी रात और कभी तिहाई रात इबादत में खड़े रहते हो, और तुम्हारे साथियों में से भी एक गिरोह ये अमल करता है। अल्लाह ही रात और दिन के औकात का हिसाब रखता है, उसे मालूम है तुम लोग औकात का ठीक शुमार नहीं कर सकते, लिहाजा अब उसने तुम पर मेहरबानी कर ली। अब जितना कुरान आसानी से पढ़ सकते हो पढ़ लिया करो, उसे मालूम है तुम में कोई मरीज होंगे, कुछ दूसरे लोग भी होंगे जो अल्लाह की फजल, यानी सुबह उन्होंने जॉब्स पे जाना है, उन्होंने अपने काम काज बिजनेसेस करने हैं, कुछ और लोग हैं जो अल्लाह की राह में जंग करते हैं, बस जितना कुरान बा आसानी पढ़ सकते हो पढ़ लिया करो।
कुरान में आते हैं ना लाइक रहा फिद दीन, आपने फरमाया मुझे आसान और सहल दीन देकर भेजा गया। ये तो रात की नमाज है ना, जितना आसानी से पढ़ सकते हो पढ़ लो, लेकिन दिन में क्या करो, नमाज कायम करो, ज़कात दो, अल्लाह को अच्छा कर्ज दो, जो भलाई तुम अपने लिए आगे भेजोगे उसे अल्लाह के यहां मौजूद पाओगे, वही ज्यादा बेहतर है, उसी का अजर बहुत बड़ा है। अल्लाह से बख्शिश मांगते रहो, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليك اللهم انا عفوا كريما تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا سوره المدثر مكي سوره دو ركوات 56 آيات ترتيب کے اعتبار سے 74th نمبر پر پہلی ہی آیت میں یا ایوہ المدثر کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا جا رہا ہے اور یہ مختلف نام ہیں یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول جن کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں بلایا گیا ہے اور سورہ مدثر جو ہے اگر شان نزول کے حوالے سے پھر دہرا لیجئے پہلی وحی سورہ الگ دوسری وحی سورہ نون یا سورہ قلم کی کچھ آیات تیسری وحی سورہ مزمل کی کچھ آیات چوتھی وحی سورہ المدثر پانچویں دفعہ جو سورت نازل ہوئی وہ سورہ الفاتحہ تھی لیکن یہ باقی سورتوں کے معاملے میں اس کو ایک ڈسٹنکشن جو حاصل ہے کہ یہ پہلی مکمل نازل ہونے والی سورت ہے پہلی چار دفعہ جو وحی آئی تھی وہ ان سورتوں کی کچھ آیات پر مشتمل تھی لیکن سورہ فاتحہ پانچویں نمبر پر نازل ہوئی لیکن پہلی مکمل نازل ہونے والی سورت ہے یہ ام الکتاب ہے اور یہ سب من المسانی ہے سورہ مدثر کا شان نزول کچھ ایسا ہے کہ پہلی تین دفعہ جب وحی آئی تو اس کے بعد فترۃ الوحی وحی کچھ دیر کے لیے رک گئی وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے منقطع ہوا اور رک گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس فترۃ الوحی کے پیریڈ میں بہت زیادہ پریشان تھے اب بہت زیادہ اپسٹ اور انگزائٹی کا شکار تھے حالانکہ اگر ہم دیکھیں دہرا لیں آپ کو پتا نا کہ وحی کس قدر ایک بھاری مرحلہ تھا اور کتنی مشقت طلب ایک مرحلہ تھا وہ حضرت اسمہ بنت یزید فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت تاری ہوئی اور آپ اونٹنی پہ سوار تھے اور اونٹنی جو ہے وہ بری طرح ہچکولے کھانے لگی تھی اور اس کی ٹانگیں کانپنے لگی تھی اور وہ بیٹھ گئی تھی اور اس نے اپنا سینہ جو ہے وہ زمین پہ ٹیک دیا تھا ایک صحابی نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری ٹانگ پہ تھا اور وحی کی کیفیت تاری ہوئی اور مجھے لگا کہ میری ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی اور میرے جوڑ کھل جائیں گے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب سخت سردی کے موسم پر بھی وحی کی کیفیت آتی تھی تو آپ کے پیشانی سے چشمے فوارے جو ہیں وہ پسینے کے جو ہے وہ بہنے لگتے تھے تو اتنی مشقت اور اتنی بوجھ والی ایک کیفیت کے باوجود جب وحی کچھ دیر رکی تو ایک تسلی اور سکون نہیں تھا کہ مجھے کچھ تھوڑی دیر آرام مل گیا نہیں وحی کے رکنے کے باوجود اتنی مشقت طلب وحی کے رکنے کی حالت میں بھی دکھ ہے غم ہے پریشانی ہے گھبراہٹ ہے کہ کہیں میرے رب نے مجھے چھوڑ تو نہیں دیا کیا نمونے اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا تعلق بالقرآن جب کٹے تو ہمارا یہ حال ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا رمضان کے بعد ہمارا دورہ قرآن مکمل ہوگا ہم ایسے تڑپتے ہیں کہ نہیں ہم اتنے پریشان ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے یہ کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں آج پہاڑ پر گروں اور اپنے آپ کو گرا دوں اتنی پریشانی یہ اللہ سے محبت ہے اللہ کے کلام اور قرآن سے محبت ہے علم سیکھنے کا شوق ہے ہدایت کا رستہ جاننے کا شوق ہے اللہ کے بندوں تک اللہ کے کلام اور احکامات کو جاننے اور پہنچانے کا شوق ہے یہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ہم اپنا محاسبہ کر لیں کیا ہمارا قرآن کے ساتھ ایسا تعلق ہے کیا ہمیں قرآن کو سیکھنے سکھانے پڑھنے پڑھانے اس کو ہدایت کے طریقے جاننے اور سننے کا اتنی تڑپ اور طلب ہے اور جب ہمارا تعلق بالقرآن کچھ دیر کے لیے عارضی طور پر منقطع ہوتا ہے تو کیا ہم ایسے تڑپتے سسکتے اور اپسٹ اور انگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ مدثر میں فرماتے ہیں کہ میں کھڑا ہوا تھا اور میرا دل کرتا تھا کہ میں پہاڑ سے اپنے آپ کو گرا دوں اور طرح طرح کے وسوسے آتے تھے کہ پتہ نہیں وحی کا سلسلہ پکا ہی تو نہیں رک گیا اور کہیں مجھے اللہ نے چھوڑ ہی تو نہیں دیا کہیں اللہ مجھ سے ناراض ہی تو نہیں ہو گیا تو فرماتے ہیں کہ مجھے یوں لگا کہ آسمان پر ایک سایہ سا ہوا ایک بادل سا ہے اور میں نے جب آسمان کی طرف دیکھا تو حضرت جبرائیل ایک کرسی پر تشریف فرماتے
और उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मौके ना, एक तो शबे मेराज के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और एक इस फतरतुल वही के पीरियड के बाद देखा, चौथी वही से पहले, और आपने फरमाया कि उनके पर जो है वो जमीन से लेकर आसमान तक जो सारी खलाएं उसको पुर कर रहे थे। अब ये पहली दफा हजरत जिब्राइल को उनकी असली हालत में देख रहे हैं और ये चौथी दफा वकी आ रही है आप पर, एक इतना रोब और इतनी हैबत और इतनी खौफ की कैफियत कि आप कांपते हुए वापस अपने घर तशरीफ लाए और आपने हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को वही जो आपने पहली वही पर फरमाया था ना, मुझे उड़ा दो, मुझे उड़ा दो, और उन्होंने कंबल उड़ा दिया, तो उस पर फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने या अय्युहल मुद्दस्सिर कहकर मुखातिब किया। फरमाया जा रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ए ओढ़ लपेट कर लेटने वाले, क्योंकि आप कंबल लपेट के सो लेट गए थे और आपको बहुत ज्यादा घबराहट थी, तो अल्लाह ने फरमाया कुम फअंज़िर, अब खड़े हो जाओ और लोगों को उनके बुरे अंजाम से मुतनब्बे कर दो। मक्का की बस्ती के लोग जो तौहीद को नहीं मान रहे, जिन्होंने हरम में 360 बुत बना दिए हैं, जो अल्लाह की जमीन पर जुल्म और ज्यादती और गैर आदिलाना निजाम नाफिज कर रहे हैं, उनको मुतनब्बे कर दो, जो अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के दीन की हाकमियत को कायम नहीं करे उनको बुरे अंजाम से मुतनब्बे कर दो। और मुतनब्बे करते वक्त क्या करो, वरब्बका फकब्बिर, दीन की दावत देने वाले को तरीका बताया जा रहा है कि ये याद रखिएगा, दीन की दावत देने वाला लोगों को कभी अपने साथ नहीं जोड़ता है, दाई कभी लोगों को अपने साथ ना जोड़ता है, ना अपने से मरूब करता है, ना अपने से मुतासिर करता है, अपनी इल्मियत अपने जोरे बयान से मुतासिर करना दीन के दाई का मकसद ही नहीं होता। दीन के दाई का मकसद मखलूक को खालिक से जोड़ना है, अल्लाह के बंदों को अल्लाह से जोड़ना है, अल्लाह के बंदों को कुरान से जोड़ना है। वा तसमु बि हब्लिल्लाह की जमिया वला तफर्रुकु का पैगाम लोगों तक पहुंचाना दीन के दाई का मकसद है। रब की किबरियाई करो, अपनी किबरियाई और अपनी बड़ाई के डंके ना करो। वसिया बका फतवाखिर, बिल्कुल इब्तदाई वही के अंदर ये सारे पैगाम और बहुत गोल्डन असूल है। अपने लिबास को साफ रखो, लिबास को किससे साफ रखो, जाहिरी गंदगियों से, निजास्तों से। जाहिर है एक दीन की दावत देने वाला एक मुबल्लिग जो है उसका एक शख्सियत का एक वकार एक उठान होना जरूरी है। वो ऊल हलूल गंदे मैले कुचैले फटे पुराने लिबास बिखरे हुए बालों की हालत में जाएगा तो उसकी दावत में तासीर नहीं होगी। तो लिहाजा एक तो ये कहा जा रहा है कि अपने लिबास को पाक रखो, तुम्हारे लिबास के अंदर एक शाइस्तगी हो, एक उठान हो, एक वकार हो, तुम दीन के नुमाइंदे हो, कुरान के नुमाइंदे हो, तो तुम्हारी पर्सनल क्वालिटी के अंदर एक ग्रेस और तुम्हारे ड्रेस के अंदर एक सफाई और पाकी का एहतमाम होना चाहिए। और फिर अपने लिबास को वैसे भी गंदगी और निजास्तों से पाक रखो और अपने लिबास को अपने दामन को गुनाहों के धब्बों से भी पाक रखो, क्योंकि जाहिर है दीन की दावत देने वाले और कुरान पढ़ाने वाले के अपने दामन पर अगर बदअखलाकी के, अपने दामन पर अगर हराम खाने के, अपने दामन के ऊपर अगर जुल्म और ज्यादती के और कता रहमी के धब्बे उसके अपने दामन पे हुए तो उसकी दावत में क्या तासीर होगी, उसके कॉल और फेल में इतना ग्रॉस तजाद हुआ तो उसकी दावत में क्या तासीर होगी। तो अपने दामन को गुनाहों के धब्बों से पाक रखो और दीन के दाई को अपने लिबास को किससे और पाक साफ रखना है, रिया से, दिखावे से, नमूदो नुमाइश से, तकब्बुर और शोहरत के लिबास से भी अपने लिबास को पाक रखो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना, वो शख्स जो शोहरत का लिबास पहनता है कयामत के दिन तो उसे जिल्लत का लिबास पहना जाएगा। और फिर आपने फरमाया कि जो माली ताकत और माली इस्तेताद के बावजूद सादगी का लिबास पहनता है कयामत के दिन फिर उसे जन्नत के हुल्लों में से गाउन्स में से दो गाउन्स की ऑप्शन दे दी जाएगी। तो ये दीन की दावत देने वाले ये रिया तकब्बुर इसराफ के खिलाफ बात करते हैं, तो अपने लिबास को भी इन चीजों से पाक रखो। तुम अपने लिबास को गैर कौमों की मुशाबहत से, बेहयाई फहाशी उरियानी से दीन की दावत देने वालों अपने लिबास को पाक रखो। वर्रुज़ फहजुर, और हर किस्म की गंदगी से अलग रहो, बावजू रहो, गुसल करो, अपनी पाकी तहारत का एहतमाम करो, अपने जिस्म को गंदगी और हर किस्म की गलाजतों से पाक रखो और हर वक्त पाकी और तहारत का एहतमाम रखो। लेकिन हर किस्म की गंदगी, अपने माहौल को, अपनी सोबत को, अपनी इन्वायरमेंट को, अपनी दोस्तियों यारानों को हर किस्म की गंदगी और मुनाफिकों और सरकशों से पाक रखो। और फिर अपनी निगाहों की पाकी का एहतमाम करो, अपने कानों को लहवल हदीस से पाक रखो, अपनी जबान को बदकलामी, गाली गलोच, बहस तकरार, चुगली, गीबतें, मजाक उड़ाने से अपनी जबान को पाक रखो। जिस जबान से कलाम सुनाने, जिस जबान से हदीस सुनानी है उसको झूठ से पाक रखो, उसको निफाक से पाक रखो। और फिर अपने दिल को पाक रखो,
अपने दिल को हसद से, कीने से, तकब्बुर से, नफरतों से, अपने दिल को गंदे जज्बात से, अपने दिल को माल की मोहब्बत, हिरस, हवस, तमा, लालच और बुखल और दिल की तंगी से अपने दिल को पाक रखो। और एहसान न करो ज्यादा करने के लिए और अपने रब की खातिर सब्र करो। बिल्कुल इब्तदाई दावत ने बड़े खूबसूरत असूल सिखा दिए गए और ये हर दीन की दावत और हर कुरान पढ़ने वाले को सिखाए जा रहे। अच्छा, जब सूर में फूंक मार दी जाएगी वो दिन बड़ा ही सख्त होगा, काफिरों के लिए हल्का नहीं होगा। छोड़ दो मुझे और उस शख्स को जिसे मैंने अकेला पैदा किया, बहुत सा माल उसको दिया, उसके साथ हाजिर रहने वाले बेटे दिए। ये वलीद बिन मुगैरा था जो बहुत मालदार था, इसके 12 बेटे भी थे और ये बहुत ज्यादा मक्का के जो रिचेस्ट लोग थे ये उनमें से था, और उसके लिए रियासत की राह भी, हम्बार की सरदार भी था। फिर वो तमा रखता है कि मैं उसे और ज्यादा दूंगा, हरगिज नहीं, वो हमारी आयात से दुश्मनी रखता है। तो जो दुनिया में सारी नेमतों के बावजूद अल्लाह के अहकामात से अदावत और दुश्मनी रखता है उसका अंजाम क्या है? अल्लाह सुभान ताला फरमाते हैं, अनकरीब मैं उसे सऊद पे चढ़ाऊंगा। सऊद हमें जहन्नम में पता चलता है कि एक बहुत बड़ा आग का पहाड़ है, अल्लाह के नाफरमान और सरकश जो अल्लाह की तालीमात से बुगज और अनाद और दुश्मनी और इस्लाम के अहकामात और तालीमात के खिलाफ वर्जी करते हैं और इनसे दुश्मनी करते हैं ना, उनको उस आग के पहाड़ पे चढ़ाया जाएगा। जरा सोचिए, आग के पहाड़ पे चढ़ना, वैसे ही एक पहाड़ पे क्लाइम करना कितना मुश्किल होता है, लेकिन फिर वो पहाड़ पे ऐसा आग का उससे मुंह भी झुलसेगा, हाथ और पांव भी जलेंगे, और फिर जब वो चोटी पे पहुंच जाएगा तो हदीस आती है कि उसको फिर गिरा दिया जाएगा, उसको नए सिरे से चढ़ाया जाएगा। उसने सोचा, कुछ बात बनाने की कोशिश की। ये दारुल नदवा में थे ना, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें हो रही थी कि हम साहिर कहें, हम काहिन कहें, हम झूठा कहें, तो ये उसका रवैया। उसने सोचा, कुछ बात बनाने की कोशिश की, तो खुदा की मार उस पर, उसने कैसी बात बनाने की कोशिश की, हाँ खुदा की मार उस पर कैसी बात बनाने की कोशिश की। फिर लोगों की तरफ देखा, पेशानी सुकेड़ी, मुंह बनाया, फिर पलटा, तकब्बुर में पड़ गया, आखिरकार बोला, कुछ नहीं मगर एक जादूगर है जो पहले से चला आ रहे, ये तो इंसानी कलाम है, अनकरीब मैं इसे दोजख में झोंक दूंगा, तुम क्या जानो वो दोजख क्या है। अस्तग़फिरुल्लाह, ना बाकी रखेगी ना छोड़ेगी, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, खाल झुलस देगी। 19 कारकुन इस पर मुकर्रर हैं। हमने दोजख के ये कारकुन फरिश्ते बनाए हैं, उनकी तादाद को काफिरों के लिए फितना बना दी। जब अल्लाह ने कुरान में ये आयत नाजिल की ना कि जहन्नुम पे 19 कारकुन है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत सुनाई, तो अबू जहल ने और साथियों ने भी, उनके जो कुरैश मुशकीन मक्का है उन्होंने सुनी, तो अबू जहल ने ना अपने घर एक दावत और जियाफत की और सारे लोगों को अपने घर ले गया, और वहां जाके उसने कहा कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जहन्नुम के ऊपर ना 19 दारोगा और मुहाफिज हैं, तो देखो तुम लोग क्या करोगे। तो बनी जमा का एक बहुत मजबूत सा बड़ा सा पहलवान था, वो उठा, उसने कहा कि देखो 19 है ना, तो 17 को तो मैं अकेला ही पकड़ लूंगा, तो बाकी जो 2 है ना उनको तुम लोग सारे मिलकर तो उनको काबू कर ही लोगे ना। तो गोया इन्होंने नाउजुबिल्ला सुम्मा नाउजुबिल्ला अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाया। अल्लाह ने फरमाया कि उनकी तादाद को काफिरों के लिए फितना बना दिया ताकि अहले किताब को यकीन आ जाए और ईमान लाने वालों का ईमान बढ़ जाए और अहले किताब और मोमिनीन किसी शक में ना रहे और दिल के बीमार और काफिर ये कहें भला अल्लाह इस अजीब बात से क्या मतलब रखता है। इसी तरह अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह कर देता है, जिसे चाहता है हदायत बख्शता है, और तेरे रब के लश्करों को खुद उसके सिवा कोई नहीं जानता। वो इस दोजख का जिक्र इसके सिवा किसी गरज से नहीं किया गया कि लोगों को इससे नसीहत हो, हरगिज नहीं। कसम है चांद की और रात की जब वो पलटती है और सुबह की जब वो रोशन होती है, दोजख भी बड़ी चीजों में से एक है। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, इंसानों के लिए डरावा, तुम में से हर उस शख्स के लिए डरावा जो आगे बढ़ना चाहे या पीछे रह जाना चाहे, हर मुतनफ्फस अपने कसब के बदले रहन है। ये जो तसव्वुर है ना, वो ये समझा रही है कि तुम में से हर शख्स अपनी जान को, अपने जिस्म, अपने बदन को जहन्नुम से निजात दिलाना चाहते हो, जहन्नुम के रहन से निजात दिलाना चाहते हो, तो फिर क्या चाहिए? तुम्हारे अपने कसब, तुम्हारे अपने हाथों की कमाई चाहिए। ईमान की हालत में जो तुम अमल करोगे वही तुम्हारा, वही तुम्हारे जहन्नुम से निजात का जरिया बनेगा। दाएं बाजू वालों के सिवा जो जन्नतों में होंगे, वो वहां मुजरिमों से पूछेंगे, जन्नती जो है वो जहन्नमियों से पूछेंगे, क्या सवाल पूछेंगे?
سورہ مدثر کی آیت نمبر 42 میں دیکھیں، جنتی جہنمیوں سے سوال پوچھیں گے، ما خلقکم فی سقر، تمہیں کون سا عمل، تمہارا کون سا عمل تمہیں جہنم میں لے گیا، تم کیا کرتے تھے، تمہاری کیا سرگرمی تھی، تمہاری کیا ایکٹیویٹیز تھی، تمہارے کیا عمل تھے، ان شارٹ واٹ گاٹ یو انٹو جہنم، واٹ گاٹ یو انٹو جہنم، ماسالہ کا کم فی سکر، تمہیں کیا چیز دوزخ میں لے گئی، وہ پہلا جواب کیا دیں گے، غور سے پڑھیں، قالو لم نک من المصلین، جہنمی پہلی بات یہ کریں گے کہ ہم جہنم میں اس لیے پہنچ گئے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ دہرا لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا تھا کہ اسلام اور کفر میں حد فاصل، پارٹیشننگ وال کیا ہے، ترک نماز، مسلمان اور کافر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ بے نمازی، قیامت کے دن میدان حشر میں بے نمازیوں کا حساب قارون کے ساتھ، فرعون کے ساتھ، حامان کے ساتھ، ابئی بن خلف کے ساتھ ہوگا، اور بے نمازیوں کے لیے نہ کوئی نور، نہ کوئی فرقان، نہ کوئی برہان، نہ کوئی نجات ہوگی۔ اور قیامت کے دن پہلا سوال ہی، اللہ کے حقوق کے بارے میں جب سوال ہوا تو پہلا سوال قیامت کے دن نماز کے بارے میں ہوگا، اور جس کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوئی تو اس کا باقی حساب آسان ہوگا۔ اللہ فرشتوں سے کہیں گے، میرے بندوں کی نماز کی کمی کوتاہی کو دیکھ لو اور اس کی سنتوں سے اس کو پورا کر دو۔ یہ نماز ہے، پہلی وجہ جہنم میں جانے کی نماز ہوگی اور جنت کی کنجی بھی نماز ہے۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا تقبل دعا، ربنا تقبل دعا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج اس رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں اللہ قرآن ہاتھوں میں پکڑ کے ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں، اللہ ہمیں نمازیں قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں نمازیں قائم کرنے والا بنا، اللہ ہماری نمازوں میں لطف اور حسن اور خشوع اور خضوع عطا فرما، اللہ ان نمازوں میں استقامت عطا فرما، اللہ اگر کبھی ہم نے سستی کوتاہی سے جو چھوڑ دی اللہ ان کو معاف کر دینا، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، بے نمازیوں کو نمازی بنا دے اللہ، بے نمازیوں کو نمازی بنا دینا، جھکنے والوں کو جھکنے کی توفیق عطا فرما دے، متکبروں کو عاجزی کر کے رب کے آگے سجود اور رکوع کرنے والا بنا دے اللہ، جو ٹوٹی پوٹی پڑھتے ان کو قبول فرما لے اور نمازوں میں حسن اور لطف عطا فرما دے۔ دوسری وجہ کیا بتائیں گے، میں نے آپ کو بتایا تین چیزیں بہت زیادہ جہنم سے نجات اور جنت کے حصول کے لیے 29 تپارے میں بار بار ہائی لائٹ کی جائیں گی، تقوی دل کی حالت میں، عبادت میں نماز، اور حقوق العباد میں مسکین اور فقیر کو کھانا کھلانا۔ ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، حق کے خلاف باتیں بنانے والوں کے ساتھ ہم بھی مل کر باتیں بنانے لگتے تھے اور روزے جزا کو جھوٹ قرار دیتے تھے، یہاں تک کہ ہمیں اس یقینی چیز کے ساتھ سابقہ پیش آ گیا، اس وقت سفارش کرنے والوں کی سفارش ان کے کسی کام نہیں آئے گی، آخرکار ان لوگوں کو کیا ہو گیا، اس نصیحت سے منہ موڑنے کے گویا وہ جنگلی گدے ہیں جو شیر کے ڈر سے بھاگے پڑنے، بلکہ ان میں سے تو ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کے نام کھلے کھلے خط ہی بھیج دیے جائیں۔ ہرگز نہیں، اصل بات یہ ہے کہ یہ آخرت کا خوف ہی نہیں رکھتے، ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے، اب جس کا جی چاہے اس سے سبق حاصل کر لے، اور یہ کوئی سبق حاصل نہیں کریں گے الا یہ کہ اللہ چاہے اور وہ اس کا حقدار ہے کہ اس سے تقویٰ کیا جائے، اور وہ اس کا اہل ہے کہ تقویٰ کرنے والوں کو بخش دے۔ اللہم آتی نفسی تقویٰ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ سورہ القیامہ، سورہ قیامہ مکی سورت ہے، 2 رکوعات اور 40 آیات پر مشتمل یہ مکی سورت ترتیب کے اعتبار سے 75 نمبر پر آتی ہے، اور پہلی ہی آیت میں القیامہ کا تذکرہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اعتراضات ہیں ان کا جواب ہے، اور عقیدہ آخرت اور جہنم اور جنت کے نظارے دکھا کر قیامت اور آخرت کے بعد کی تیاری، قیامت کے بعد کے مراحل کی تیاری کی طرف مائل کیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بیوم القیامہ، نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی۔
सूरा कयामा में अल्लाह सुभाना ताला कयामत के दिन की कसम खा रहा है, यौमुल कयामा। यौमुल कयामा ये हक है, ये सच है, इसने आना जरूर है। अल-क़ारियतु मल क़ारिया वमा अदराक मल क़ारिया, अल-हाक़तु मल हाक़ा वमा अदराक मल हाक़ा। खड़खड़ाने वाली, हक होने वाली। अल्लाह ने कुरान में एक और जगह फरमाया, ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्कालहा। ये क्या है? ये सब कयामत के दिन के रुदात और कयामत के दिन की तस्करे। कयामत का दिन बरहक है। कयामत के दिन का आगाज सूर के फूंके जाने के साथ होगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, वो चार फरिश्ते जिनका तस्करा मिलता है, उनमें से एक हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम है जो अल्लाह के हुक्म से सूर पर, वो एक गाय के सींग की तरह का एक बिगल सा है जिस पर वो मुंह रख के सूर में फूंक मारने के मुंतजर है कि हुक्म खुदाबंदी होगा और वो सूर में फूंक मारेंगे। सूर में फूंक के मारे जाने और कयामत के रूनुमा होने के लिए जुम्मे का दिन हदीस से बताया जाता है। और हदीस में आता है कि जिस जुम्मे के दिन कयामत नहीं आती, अल्लाह की सारी मखलूक शुक्र करती है कि आज कयामत नहीं आई, जब अल्लाह का हुक्म होगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के दाएं बाएं दो फरिश्ते होंगे और वो सूर में फूंक मारेंगे, नुफिखा फिस्सूर, इसी के साथ कयामत बरपा होगी। सूर के कहीं फूंके मारने, दो दफा फूंके जाने का तस्करा है और कहीं तीन दफा सूर में फूंके जाने का तस्करा है। पहला सूर नुफिखा फजा, घबराहट का सूर, जिसके बाद घबराहट, जजा, फजा, घबराहट और अजीब सी परेशानी और हैबत की कैफियत, वो रुदादें जो भी मैं आपको सुनाऊंगी। और फिर दूसरा सूर नुफिखा सुआइक, वो तब जब सब के सब हलाक हो जाएंगे, कोई जीरो नहीं बचेगा और इंसान कैसे कल फरोशिल मबसूस, जैसे बिखरे हुए पतंगे पड़े हुए होंगे वैसे इंसान कल फराशिल मबसूस, ये नुफिका फजा के बाद, नुफिका सुआइक के बाद है। और तीसरा सूर नुफिका कयाम रब्बुल आलमीन, सूर तीसरा फूंका जाएगा और सब अल्लाह के हजूर हाजिर कर दिए जाएंगे। ये तीसरा सूर है जिसका तस्करा हमें हदीस से मिलता है। तीन दफा ये सूर जो फूंके जाएंगे, कयामत इतनी जल्दी आएगी और इतनी फौरन आएगी और इतनी घबराहट की कैफियत होगी कि सूर के फूंके जाने के बाद कयामत ऐसे और इतनी जल्दी आएगी कि हदीस में आता है कि एक शख्स अपने कपड़े की दुकान पे अपना कपड़ा नाप रहा होगा, उसको काट के तय करने की फुर्सत नहीं होगी और कयामत आ जाएगी। एक शख्स खाना पका के दस्तरखान पे रख रहा होगा, लुकमा मुंह में लेने की फुर्सत नहीं आएगी और कयामत बरपा हो जाएगी। कयामत का दिन, इतनी हौलनाकियों का और इतनी घबराहट का दिन, वो नुफिखा फजा के बाद वो जो घबराहट, अल्लाह कुरान में आज भी आप रुदादें देखते रहे हैं कि क्या क्या हालतें अल्लाह कुरान में बताता है कि कयामत का दिन वो होगा जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा, जो हामला का हमल गिर जाएगा, मां अपने दूध पीते बच्चे से गाफिल हो जाएगी, लोग अपनी 10 माह की हामला ऊंटनी, जो लाइक वन ऑफ द प्रेशियस कमोडिटीज है, लोग अपनी 10 माह की हामला ऊंटनी से गाफिल हो जाएंगे। वा इजल वहूश खुशरत, शेर बकरी एक घाट पानी पिएंगे, दुश्मनियां खत्म हो जाएंगी। वला यसलु हमीमन हमीमा, कोई दिली दोस्त किसी दिली दोस्त को नहीं पूछेगा। हाल क्या होगी? दिल हौल खा रहे होंगे, दिल डोल रहे होंगे, दिल कांप रहे होंगे, दीदे फट जाएंगे, निगाहें झुक जाएंगी, कलेजे हलक को आ रहे होंगे, दिल कांप रहे होंगे। और ये वहशत का हाल, यौमा यफिरुल मर्रु मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी, इंसान अपने भाई से, अपने माँ बाप से, अपनी बीवी और अपनी औलादों से भागेगा। और आज ही आपने कुरान में पढ़ा, ये कयामत के दिन की नफसा नफसी के इंसान अपनी बीवी, अपने भाई, अपने करीब तरीन रिश्तेदारों, अपने खानदान वालों को, सबको, रूए जमीन में सबको देकर ये चाहेगा कि मैं अजाब से बच जाऊं। ये वो कयामत का दिन है, ये वो कयामत का दिन है। सूर के फूंके जाने के बाद ये वो नफसा नफसी और घबराहट की कैफियत। और क्यों ना हो? क्योंकि अल्लाह कुरान में कहता है ना, यौम तबद्दुलुल अर्ज़, जमीन आसमान बदल के कुछ कर दिए जाए। आसमान के हवाले से अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जब पहला सूर फूंका जाएगा तो आसमान क्या होगा? आसमान सुर्ख
चमड़े की तरह हो जाएगा, आसमान पिघली हुई चांदी की तरह हो जाएगा, आसमान दरवाजे दरवाजे हो जाएगा, आसमान फट जाएगा, आसमान की बंदिश ढीली हो जाएगी, आसमान बुरी तरह से डोलने लगेगा। आसमान में सूरज के लिए आता है, वह इज अ शम्स कुव्वर, सूरज लपेट दिया जाएगा, सूरज बेनूर कर दिया जाएगा, चांद बेनूर कर दिया जाएगा, वह इज अ नजूम कदरत, सितारे बिखर जाएंगे, सितारे मुंतशिर कर दिए जाएंगे, चांद सूरज सितारे सब बेनूर हो जाएंगे, वह जुमे अ शम्स वल कमर, सूरज और चांद जमा करके टिक्कियां बना के उनको समुन्द्र में फेंक दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। जमीन ऐसा जुलजिला तिल अर्जु जिलजा लहा व अखरजा तिल अर्जु असका लहा, जमीन बुरी तरह से हजकोले खाएगी, डोलेगी, फटेगी, अपने अंदर के राज बयान कर देगी, उसके अंदर से कब्रें निकले फटेंगी और उसके इंसान वारिद हो जाएंगे। जमीन के हवाले से कुरान और हदीस में आता है, जमीन कूट कूट के रेगजार कर दी जाएगी। पहले सिर्फ जलजले नहीं है, हिला देगा जलजला, फिर उसके बाद एक और बुरा जलजला, उसके बाद कूट कूट के रेगजार कर दी जाएगी। अल्लाह कुरान में कहता है, ला तराफी हाई वजों वाला अमता, ना बल ना सिलवट ना उतार ना चढ़ाव, सीधी हमवार। कुरान में आता है कि हदीस में भी आता है, ऐसी जैसे मैदे की रोटी के उसके ऊपर जीरे का एक स्याह दाना भी नजर आए, वैसे सीधी हमवार जमीन कर दी जाए। यहां पे इंसानों को जमा किया जाना है मैदान कशर, जमीन के ऊपर पहाड़, वसुयरत अल-जिबाल, पहाड़ों को चला दिया जाएगा, पहाड़ों को हांक दिया जाएगा, पहाड़ों को कूट कूट के उनको रेजा रेजा कर दिया जाएगा। कल एहनिल मनफूश, जैसे धुनकी हुई रुई के गोले हैं वैसे उड़ा के रंग बिरंगी धुनकी हुई रुई की तरह ये पहाड़ गोला बना के उड़ा दिए जाएंगे। कल एहनिल मनफूश हो जाएंगे ये पहाड़ और ये समुन्दर, इतने बड़े बड़े हद निगाह तक ये समुन्दर। वाइजल बिहार व सुज्जिरत, ये पहाड़ जो है वो भड़क उठेंगे, वो आग बन जाएंगे, वो जल के एवेपोरेट होके सारे वॉलेटिलाइज होके समुन्द्र खत्म हो जाएंगे। ये वो पूरी की पूरी जमीन और अर्ज, और फिर उसके बाद हमें पता चलता है कि अल्लाह सुभाना ताला इस जमीन को एक गेंद की शक्ल में अपने हाथ में घुमाएंगे और क्या कहेंगे, आइन अल मुतकब्बिरून, आइन अल जब्बारून, आज तकब्बुर करने वाले कहाँ हैं? तुम जमीन में बड़ा तकब्बुर करते थे, बड़ा घुमंड करते थे, अपने हुसन का, अपने माल का, अपनी जायदाद का, अपनी कोठियों का, अपनी डिग्रियों का, अपनी नफरियों का। आइन अल मुतकब्बिरून, आइन अल जब्बारून, जबर करते थे अपने घरों के अंदर, अपने मुलाजिमाओं के ऊपर, अपने बड़ों छोटों के ऊपर जबर करते थे, आज बताओ जबर करने वाले कहां गए, आज तकब्बुर करने वाले कहां गए? फिर सवाल होगा, ले मैन अल मुल्क, बताओ आज बादशाही किसकी है? टोटल खामोशी, टोटल सन्नाटा, फिर खुद ही जवाब आएगा, लिल्लाहिल वाहिदुल कहार। और फिर ये वो कयामत का दिन, फिर नौफे का सवाइक के बाद फिर नौफे का कयाम रब्बुल आलमीन, फिर सब भूख मारी जाएगी और फिर सब अल्लाह के हजूर हाजिर होंगे। जो जहां जहां पे है वो वहां से निकलेगा, कब्रें फटेंगी, कब्रों में से लोग निकलेंगे। कैसे निकलेंगे? वो कहेंगे, मम बासना मिम्मर कदीना हाजा मवादर रहमानी व सदकल मुरसलून। मोमिन निकलेंगे, किसने जगा दिया हमें? हाँ, वो निकलेंगे, कब्रों में से निकलेंगे। जो जिस हाल में है वो उस कब्र में से निकलेगा, जो जला के उड़ाया गया था वो हवा में से वारिद होगा, जो बहा दिया गया था वो समुन्द्र में से निकलेगा, जिसको भेड़िए ने खा लिया वो किसी दरिंदे ने खा लिया वो दरिंदे के पेट में से निकलेगा। और फिर निकलेंगे वो सब, निकलेंगे जिस हालत में थे वो उसी हालत में निकलेंगे। हाजी तलबिया पुकारते हुए निकलेगा, शहीद इस हाल में निकलेगा कि उसके उसके जिस्म से उसके खून के कतरे रिस रहे होंगे, टपक रहे होंगे और उनसे कस्तूरी की खुशबू आ रही होगी। अल्लाहुम्मा अरज़ुक़ना शहादतन फी सबीलिक। वो शख्स जिसकी दो बीवियां थी और उसने अदल नहीं किया, वो आधे धड़ से निकलेगा और वो जो नौहा करती थी उनको खुजली का कुर्ता पहना के निकाल दिया जाएगा। और फिर उसके बाद हमें पता चलता है कि मोमिन 30-35 साल की उम्र के होंगे और उनकी मसें अभी मुश्किल से भीगी होंगी और वो जवान होंगे, और ख्वातीन जो मुसलमान है वो कंवारी जवान बाकरा बना के उठाई जाएंगी। और सबसे पहले कौन निकलेगा? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अपनी कब्र से उठाए जाएंगे और फिर वो सबसे पहले हौज़े कौसर पर वारिद होंगे। मैं आकिब हूं, मैं मोहम्मद हूं, मैं अहमद हूं, मैं माही हूं, मैं आकिब हूं, मैं हाशिर हूं। सबसे पहले हाशिर हैं आप, सबसे पहले कयामत के दिन अपने हौज़े कौसर पर वारिद होंगे। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और सबसे पहले लिबास जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया जाएगा। उसके बाद मैदान खशर होगा,
उसके बाद मैदाने हशर होगा और मैदाने हशर की तंगियां होंगी और उसकी उसकी तवालत होगी और उसकी उसकी घबराहटें और उसकी परेशानियां होंगी। वो मैदाने हशर, वो मैदाने हशर जिसके लिए काफिर कहेंगे हाजा यौमुन उसर, ये तो बड़ा ही मुश्किल दिन है। वो मैदाने हशर जब नबी भी नफसी नफसी पुकार रहे होंगे, कैसा होगा ये मैदान हशर काफिरों के लिए। हदीस बताती है, कुरान बताता है कि मैदान हशर काफिरों के लिए 1000 साल के बराबर होगा और तकलीफ ऐसी कि उनके नस नस में धुआं और नस नस में वो तकलीफ आएगी। जहन्नुम काफिरों के लिए मैदान हशर के करीब लाई जाएगी, 70,000 बागें होंगी और एक एक बाग को 70,000 फरिश्ते थामे हुए होंगे और उसको मैदान हशर के करीब लाया जाएगा। और जैसे आज हमने सूरा मुल्क में पढ़ा, वो क्या करेगी, वो चिंघाड़ेगी, वसमीउ लहा शहीकम वहिया तफूर तकादु तमय्यजु मिनल गाइस, वो गुस्से से फटी जा रही होगी और नाफरमानों के नाम ले लेकर पुकारेगी, इसको मेरे हवाले करो, इसको मेरे हवाले करो। और कुरान में आता है कि वो कनखियों से उस जहन्नुम को देखेंगे, आंख भर के तो देख ही नहीं सकेंगे, वो कनखियों से आंखों के किनारों से वो उस जहन्नुम को देखेंगे। और कुरान में हदीस में ये भी आता है कि वो इतनी वहशत का और इतनी तवालत का, वो इतना मुश्किल दिन होगा काफिरों के लिए कि वो कहेंगे इलाही इससे तो बेहतर है तू हमें जहन्नुम में डाल दे, अल्लाह इससे तो बेहतर है तू हमें जहन्नुम में डाल दे। ये मैं आपको एक दफा नहीं, मैं बार बार समझाती और बताती हूं मेरी बहनों, मौत के बाद का हर अगला मरहला पिछले मरहले से ज्यादा मुश्किल है। मौत के बाद का हर मरहला उसके पिछले मरहले से ज्यादा तवील और ज्यादा मुश्किल और ज्यादा भारी। अल्लाह हमें उनकी फिक्र अता फरमा, उनकी आसानी और सहूलत का की तड़प और उसकी लगन अता फरमा, हमारी मदद और हमारी रहनुमाई फरमा। लेकिन ये तो काफिरों के लिए ना, मोमिनों के लिए तो मैदान हशर में पता चलता है वो कितना है, जितना फर्ज नमाज का वक्त है, जोहर और असर के दरमियान जितना वक्त एक हदीस में आता है, या जितना फर्ज नमाज यानी 4 रकतों को अदा करने में जितना मैक्सिमम वक्त लगता है, वो मोमिनों के लिए होगा मैदान हशर। और तकलीफ कितनी आएगी मैदान हशर में कि उनको सिर्फ इतनी तकलीफ होगी कि जैसे हल्की सी खांसी जुकाम, हल्का सा फ्लू होता है ना लाइट सा, खांसी जुकाम और बुखार की तकलीफ कयामत में भी बदतरीन लोगों और काफिरों पर बरपा होना है, और हशर का अजाब जो है वो भी काफिरों को होना है, मोमिनों को उससे बचा लिया जाना। ये इतनी छोटी मोमिनों के लिए हशर का मैदान इतना आसान और इतना सहल, और फिर मैदान हशर में सूरज सवा नेजे पर होगा, आज जो करोड़ों मील दूर है, और गर्मी की हरारत का हाल ही होता है कि 2 मिनट हमारा पंखा बंद हो जाता है तो हम परेशान होकर रह जाते हैं, आप देखें कि वो सवा नेजे पर सूरज होगा। और हदीस में आता है कि लोग अपने अपने आमाल के हवाले से अपने अपने पसीनों में डूबे होंगे, कुछ अपने टखनों, कुछ घुटनों, कुछ नाव, कुछ अपने गले तक, और कुछ पूरी तरह अपने पसीने में डुबकियां खा रहे होंगे। अल्लाह उस दिन की घबराहटों से बचा ले। अल्लाह के अर्श के साए के अलावा और कोई साया नहीं होगा, अल्लाह अपने अर्श पर मुस्तवी होंगे, 8 आमलाने अर्श फरिश्ते उसके अर्श को थामे होंगे, और अल्लाह के अर्श के साए में फिर जो 7 खुशनसीब होंगे वो कौन से हैं, फहरिस्त बना लीजिए, ये अमल जान लीजिए, ये अमल अपना लीजिए, लोगों को सिखा दीजिए। सबसे पहला आदिल हुक्मरान, आदिल हुक्मरान, जहां जहां अल्लाह ने उसको हुकूमत का दायरा दिया था, चाहे वो घर के अंदर था, चाहे अपने डिपार्टमेंट में था, चाहे हुकूमत की सतह, मुल्क को मिल्लत की सतह पर था, आदिल हुक्मरान, जवानी में इबादत करने वाला। तीसरा वो शख्स जिसका दिल मस्जिद से जुड़ा है। चौथा वो जिस जवान को किसी बदकार मालदार खूबसूरत औरत ने बदकारी की दावत दी, उसने कहा मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर लगता है। अगला वो शख्स जो सदका ऐसे देता है कि दाएं हाथ से देते और बाएं हाथ को खबर नहीं होती। वो लोग जो खालिसतन अल्लाह की मोहब्बत की खातिर एक दूसरे से मिलते हैं और अल्लाह की मोहब्बत की खातिर एक दूसरे से जुदा होते हैं। और सातवां अल्लाह के अर्श के साए में वो खुश नसीब होगा जो तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करता है। अरे तकवा मुत्तकी तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करता है और खौफ खुदा से रोता है।
हशर का दिन आसान होगा। खौफे खुदा से रोने वालों के लिए आसान हिसाब किसका होगा, बिला हिसाब कौन दाखिल होंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जब सवाल किया था, कुछ कुछ नसीब है जो बिला हिसाब जन्नत में दाखिल होंगे, जिनका आसान हिसाब होगा, आपने फरमाया वो जो तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करते हैं और खौफे खुदा से रोते हैं, इन्हीं को अर्श इलाही के साए में जगह मिलेगी, इन्हीं का हिसाब आसान होगा और यही बाबुल यमीन में से दाखिल होने वाले खुश नसीब होंगे जो बिला हिसाब दाखिल कर दिए जाएंगे। ये अल्लाह के अर्श का साया है। और फिर सूरा अल इमरान और सूरा बकरा, अज़्ज़ाहरावैन, ये कयामत के दिन साया करेंगी, ये झुंड बन जाएंगी, ये सिफारिश करेंगी, कुरान से बढ़ के शाफी कोई नहीं होगा, कुरान थामने वालों को कुरान उठाएगा, उनके खिलाफ हुज्जत उनके लिए हुज्जत बन जाएगा, उनके लिए सिफारिश करेगा, ये साहिब कुरान की इज्जत होगी, ये साहिब कुरान का दर्जा होगा कि उस पर उनकी सूरतों का साया होगा। सदका खैरात करने वालों के लिए हमें पता चलता है कि जो सदका और खैरात करते हैं, सदका खैरात करने वालों के लिए कितना बड़ा अजर का वादा है कि सदका उनके लिए साया बन जाएगा। जिसने जितना ज्यादा सदका किया होगा उतना ज्यादा उसका लंबा साया होगा, और जिसने जितना ज्यादा खलूस और इखलास और इसार के साथ किया होगा उतना उसका साया ज्यादा गहरा और तवील होगा। और फिर अगर आप देख लीजिए इज्जत वाले और अमल जो मैदाने हशर में पता चलता है, अल्लाह के अर्श के साथ दाहनी जानिब, अल्लाह के अर्श के दाहनी जानिब ऊंचे ऊंचे रोशनी के नूरानी मिंबर होंगे, जिन पर कुछ लोग होंगे, लोग उनकी तरफ देखेंगे, सवालहीन शोदा उन पर रश करेंगे कि ये कौन से खुश नसीब लोग हैं। ये वो लोग थे जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। एक मनादी, एक ऐलान करने वाला, अनाउंसमेंट करने वाला कयामत के दिन कहेगा, आज कहां हैं वो लोग जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। और हदीस में आते हैं वो लोग उठेंगे और अपना रास्ता जन्नत की तरफ पाएंगे। ये वो इज्जत वाले अमल हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफराद को जन्नत में हशर के मैदान में आप अपने हौज़े कौसर पर वारिद होंगे। आप लोगों को आपने फरमाया मैं हौज़े कौसर पर वारिद होगा, मैं तुम्हें पानी पिलाऊंगा, और जिसने एक दफा पानी पी लिया उसको प्यास नहीं लगेगी, और जिसने पानी ना पिया महरूम रह गया उसकी प्यास नहीं बुझेगी। सहाबा इकराम ने पूछा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें कैसे पहचानेंगे, आपने फरमाया मुहज्जिलीना मिन आसारिल वुजू, मैं तुम्हारे वुजू के आज़ा की चमक की बुनियाद पर तुम्हें पहचानूंगा। अब तुम में से जो चाहे अपने वुजू की आज़ा को की चमक को जितना चाहे बढ़ा ले। मुअज्जिनों की गर्दनें लंबी होंगी, अजान देने वाले दूर से पहचाने जाएंगे, मुअज्जिनों की गर्दनें लंबी होंगी। अल्लाह हमारी नस्लों में मुअज्जिन उठा लेना, हमारे घर के बच्चों को अजाने देने का जौक और शौक अता फरमा दे। और फिर जिल्लत वाले अमल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हौज़े कौसर पर होंगे तो आप फरमाते हैं, आपने फरमाया कि मैं कुछ लोगों को देखूंगा, उनको मेरी तरफ आने से रोका जा रहा होगा, मैं उनको उनकी हैयत से पहचानूंगा, पता नहीं वुजू करने वाले थे, नमाजी थे, इनके सजदे के आज़ा, इनके वुजू के आज़ा चमक रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको पहचानेंगे। आपने फरमाया उनको मेरी तरफ आने से रोका जा रहा होगा, मैं पूछूंगा क्यों, ये तो मेरे उम्मती है। फरमाया जाएगा आप नहीं जानते, आपके पीछे इन्होंने फला और फला नई बिद्दतें ईजाद की। ये मैदाने हशर में बिद्दतें करने वाले, कुछ रातों की इबादतें, कुछ दिनों के कुरान किसी शक्ल में, रोजे रखने वाले जो मसनून नहीं थे, ये बिद्दतें करने वाले हौज़े कौसर के पानी से महरूम कर दिए जाएंगे। बेनमाजी सब अलग, सूरह यासीन में आता है ना वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिम, ए मुजरिमो तुम छट के, दुनिया में तो सब खलत मलत थे, यहां सब अलग हो जाओ। बेनमाजी, अभी मैंने आपको सुनाया बेनमाजियों का हिसाब कारून के साथ, फिरौन के साथ, हामान के साथ, उबई बिन खल्ब के साथ होगा, ना नूर होगा, ना फुरकान होगी, ना बुरहान होगी, ना निजात होगी। इनके तो आजाई नहीं चमकने, ना इनको सिफारिश मिलनी है, ना शिफात मिलनी है, ना हौज़े कौसर का पानी मिलने, और वैसे इन्होंने बेनमाजियों के साथ जमा होने। मां ने इन्हें ज़कात मुंह के बल लिटा दिया जाएगा, सोने चांदी की तख्तियां बना के 1000 साल बार बार दहका के इनकी पीठों को सोने चांदी की तख्तियों के साथ दागा जाएगा। ऊंटों की ज़कात नहीं देगी तो ऊंट आ जाएंगे मोटे होके, फरबा होके, मुंह से काटेंगे, पांव से रोंदेंगे। बकरियों की ज़कात नहीं दी तो बकरियां अपने सींगों से कुचलेंगी और अपने पांव से कुरेदेंगी। ये मां ने इन्हें ज़कात है। सूद खोर मैदान हशर में बावला बना के, रेबीड बावला बना के, या तखब्बत खुश शैतान बावला बना के उठाया जाएगा।
वो जिसने खयानत की थी, माले गनीमत में की थी, दुनिया के किसी कारोबार में खयानत की थी, किसी के साथ जुल्म और ज्यादती की थी, किसी की वरासत का हक नहीं दिया था। हदीस में आते हैं वो 7 जमीनों के बराबर वो जमीनें अपने गले में डाल के आएगा। जिसने जो जो चीज खयानत की थी, वो किसी ने ऊंट की खयानत की थी तो वो बिलबिलाता हुआ ऊंट अपने कंधे पर लाद के आएगा। वो जिसने किसी बकरी की खयानत की थी, वो बकरी ममियाती हुई अपने कंधों पर लेकर आएगा। किसी ने किसी की जमीन का हक मारा था, कैसे हम वरासत के हक अपनी बहनों के मार के उन जमीनों के ऊपर काबिज होकर बैठ जाते। वो जो एक करोड़ और कितने कितने मुरब्बों की जमीनें हैं ना, वो 7 जमीनों तक अपने गले में लेकर आएंगे। तकब्बुर करने वाले छोटी चूंटियों की तरह जमा करके बॉलस की तरफ, जहन्नुम के गहरे मकाम की तरफ आके जाएंगे, और बदहदी करने वालों के सरों के ऊपर तो जिल्लत और रुसवाई के झंडे लगा दिए जाएंगे। किसी के ऊपर झूठी तोहमत लगाने वाले के ऊपर हद कज़ब जारी की जा रही होगी। ये मैदान हशर की जिल्लतें, रुसवाइयां और कुछ लोगों की इज्जत है, और फिर उसके बाद सब तन तन्हा अपने रब के हजूर हाजिर होंगे। सबको तन तन्हा और फरमा दिया जाएगा, लकद जिक्तुमूना फुरादा कमा खलकनाकुम अव्वला मर्रा। यह इज्जत सबसे ज्यादा तकवा के लायक है। आज अकेली आ गई हो, सब कुछ छोड़ आई, अपना माल, अपनी जायदाद, अपने जत्थे, अपनी नफरियां, अपने सब ओहदे इक्तदार, सब अकेली आ गई हो, बगैर किसी आड़, बगैर किसी रुकावट, बगैर किसी ऑब्स्ट्रक्शन, बगैर किसी इंटरप्रेटर के, डायरेक्टली अल्लाह से हम कलामों का बंदा। और वहां पे सवाल होगा, वहां पे सवाल होगा। पहला सवाल नमाज का होगा, अल्लाह के हकूक में पहला सवाल नमाज का होगा। मेरा रब बड़ा मेहरबान है, उसने कब्र के कंपल्सरी सवाल सिखा दिए, उसने हशर के कंपल्सरी सवाल सिखा दिए। अरे बेवकूफ और अहमक तो वो होगा जिसको लाजमी पर्चे का सवाल पता चल गया और वो तैयारी किए बगैर हाजिर हो गया। और फिर वो 5 सवाल जिनके बगैर कोई इब्ने आदम अपनी जगह से हिल नहीं सकेगा। जवानी कैसे गुजारी, जिंदगी कैसे गुजारी, माल कैसे कमाया, माल खर्च कैसे किया, जो इल्म दिए गए थे उस पर अमल कहां तक किया। सवाल किए जाएंगे, पूछगिछ की जाएगी, और फिर उसके बाद जबान बंद कर दी जाएगी। जबान बंद कर दी जाएगी, जिस्म को, खाल को, हाथ को, जिसम के आजाद जो स्किन के कवर्ड पार्ट्स हैं, कुव्वत गोयाई दी जाएगी। और फिर वो शख्स कहेगा तुम मेरे खिलाफ कैसे बात करते हो, वो आजाद कहेंगे उसी जात ने हमें कुव्वत गोयाई दे दी जिसने तुझे बोलने की ताकत दी थी। और वो हाथ, वो जिस्म के आजाद कहेंगे तूने गुनाह करते वक्त कभी ये सोचा ही नहीं था कि हम तेरे खिलाफ गवाही देंगे। जिसम के आजाद गवाही देंगे, दूर दूसरी चीजों की गवाहियां लाई जाएंगी। नखनू नक्तबू मकदम हुआ आसार हम कुल्ला शईना स्वईना हूं फी माम बे मुबीन। वो वॉइस रिकॉर्डर्स लाए जाएंगे, झूठ बोलती थी, गीबत करती थी, नहीं मैंने तो कभी झूठ नहीं बोला था, रिकॉर्ड करो, प्ले करो, इसकी आवाज को प्ले करो, इसको गीबतें करती हुई सुना, सारों के सामने वो गीबतें नशर कर दी जाएंगी। मजाक उड़ाती थी, नहीं मैंने तो कभी मजाक नहीं उड़ाया। उसकी साउंड रिकॉर्डिंग, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग सब प्लेबैक करके मैदान हशर में, अल्लाह वहां की जिल्लतों से बचा ले, अल्लाह वहां की जिल्लतों से बचा लेना, वहां की जिल्लतों से बचने की फिक्र अता फरमा दे। फिर उसके बाद नामा आमाल रख दिया जाएगा, नामा आमाल रख दिया जाएगा, पढ़ आज तू अपना हिसाब लेने के लिए खुद ही काफी। वकफा बिनफ्सिका हसीबा, ये वो लिखा गया था, तैयार करवाया गया था, बंद कर दिया था मलिकुल मौत के आने के बाद, अब फिर खुल गया। और फिर वो पढ़ेगा और वो कहेगा हाय ये कैसी किताब, इसने तो मेरा कोई छोटा बड़ा छोड़ा ही नहीं है। और फिर कहा जाएगा आज तू अपना हिसाब ले, तेरे लिए खुद ही काफी है, सेल्फ ऑडिट कर। फिर उसके बाद मीजान अदल है, उसमें तोला जाएगा। फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनहु फहुव फी ईशत राज़िया, फअम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनहु फउम्रुहु ख़ाविया। जिसकी नेकियों का पलड़ा झुक गया, उसको नामा अमाल सीधे हाथ में दिया जाएगा, वो उछलेगा, कहेगा हाउ मुकरऊ किताब, आओ पढ़ो मेरा नतीजा, आओ पढ़ो, मुझे पता था मुझे हिसाब मिलना है, मैंने तैयारी की थी, मैंने फिक्र किया। और फिर जिसका नामा आमाल नेकियों का हल्का है, गुनाहों का पलड़ा झुक जाएगा, फिर उसको उल्टे हाथ की तरफ से दिया जाएगा, वो लेने का इनकार कर लेगा, उसको उसके पीठ के पीछे दिया जाएगा। इल्ला ये कि किसी का हिसाब ही अल्लाह आसान ले ले, इल्ला ये कि अल्लाह किसी का हिसाब ही आसान ले ले। और नामा आमाल थमाने के बाद फिर लोगों को पकड़ पकड़ के, चुन चुन के उठा के जहन्नुम में फेंका नहीं जाएगा। फिर उसके बाद हमें पता चलता है कि
कि हिसाब किताब के बाद नामा अमाल तुलने और खुलने के बाद, और वो नामा अमाल जो मीजान अदल में तुलना है वो तो जो के अंडे के बराबर जो वजन है ना, जो राई के दाने से भी ज्यादा हसास है, वो वजन डिटाइट करेगा जब नामा अमाल सीधे हाथ में उल्टे हाथ में थमा दिए गए, तो फिर उन्हें कहा जाएगा अब चलो सबको जहन्नुम पे से वारिद होना है। किसके ऊपर से? वो पुल सिराज जो बाल से ज्यादा बारीक है, जो तलवार की धार से ज्यादा तेज है, सब उसके ऊपर से गुजरेंगे, जिसका नामा अमाल उसके सीधे हाथ में, उसका नूर उसके आगे आगे दाई जानिब होगा। कुछ लोग दौड़ के गुजर जाएंगे, अल्लाह उनमें बना देना, कुछ दौड़ के गुजर जाएंगे, कुछ चल के गुजरेंगे, कुछ घिसटते घिसटते गुजरेंगे। मुनाफिक, मुनाफिक के लिए तो ईमान के मुताबिक उसका नूर उसके पांव के अंगूठे में होगा, टिमटिमाएगा उसका नूर, उसको नूर नहीं मिलेगा। और हदीस में आता है कि तुमने सादान के कांटे देखे, ये बड़े बड़े कैक्टस नुमा प्लांट थे जो डेजर्ट्स में होते थे मक्का के, क्या तुमने सादान के कांटे, ये बड़े बड़े सर्कल की शक्ल के उसके कांटे होते थे उन कैक्टस के, क्या तुमने सादान के कांटे देखे हैं जहन्नुम के, जहन्नुम पर जो आंकड़े होंगे पुल सिरात के साथ, जो आंकड़े होंगे वो सादान के कांटों की तरह होंगे। ना फरमानों काफरों सरकशों का अंधेरे में पांव उन सादान के कांटों में फंस जाएगा और वो मुंह के बल उल्टा के जहन्नुम में गिरा दिए जाएंगे। अल्लाहुम्मा ला तजलना मिन्हु। अल्लाह के नेकोकार पुल सिरात पे से गुजर जाएंगे और सबसे पहले कौन गुजरेगा? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो पुल सिरात के परले किनारे पर खड़े होके उम्मतियों को आते हुए देख के कहेंगे सल्लिम रब्बी सल्लिम, अल्लाह इनको सलामती से गुजार दे, अल्लाह हम इन दुआओं का हकदार बना देना। फिर कंतरा पे रोके जाएंगे, फरिश्ते सीने खोलेंगे, दिलों में जो कीने कदूरते हैं निकाल देंगे, फिर जन्नत के दरवाजे पर रोका जाएगा, कहा आपने कोई मामले इनको क्लियर, फिर कीने बहुत साफ हो जाएंगे। वो दिन जब नबी भी नफसी नफसी पुकारेंगे, वो दिन जब नबी भी नफसी नफसी पुकारेंगे, लोग जाएंगे नबियों के पास बख्शिश के लिए, सिफारिश के लिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे मैंने तो जन्नत का फल खा लिया तो मैं तो पहले ही अपनी जान के लिए डर रहा हूं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, वो कहेंगे मैंने तो जिंदगी में एक तौरिया किया था, बोला था, मैं उससे ही डर रहा हूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, वो कहेंगे मुझसे तो एक शख्स भूल चूक में कत्ल हो गया था, मैं तो उससे ही डर रहा हूं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, वो कहेंगे मेरी कौम ने तो मुझे ईसा इब्नुल्लाह इलाह के दर्जे पे फाइज कर लिया था, मैं तो उनके शिर्क से ही बहुत डर रहा हूं। तुम जाओ, सब कहेंगे तुम जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफ़ी महशर के पास हाजिर होंगे। आपने फरमाया था कि हर नबी को एक दुआ दी गई थी जो उसने दुनिया में मांगी और वो कबूल हुई, मैंने अपनी दुआ कयामत के लिए मौखर कर दी। कयामत में फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है? नहीं, उनको तो बता दिया था इन किसी नफ्सी की मिन नार फाइन नीलाम लको मिन अल्लाह शैया, तू अपने आप को बंदोबस्त कर लेना, मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता। सबसे महबूब कौन? आयशा, उनके लिए दुआ? नहीं, उनकी तो तरबियत और तस्किया कर रहे थे, उनके लिए भी नहीं है। किसके लिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सब लोगों का हिसाब किताब हो चुका होगा, जन्नत जहन्नुम के मामलात खो चुके होंगे, तो आप सजदे में सर गिरा देंगे और आप रोएंगे और गिड़गिड़ाएंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह सुभान व तआला फरमाएंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाओ, मांगो क्या मांगते हो? आप फरमाएंगे या अल्लाह उम्मती, या अल्लाह उम्मती, और अल्लाह हुक्म देगा और एक लप भर के उम्मतियों का जहन्नुम में से निकाल लिया जाएगा। आप फिर सजदे में पड़ेंगे, फिर रोएंगे, गिरियां जारी करेंगे, गिड़गिड़ाएंगे उम्मत के अफराद के लिए, उम्मत के अफराद के लिए मोहब्बत का अंदाज देख लीजिए, फिक्र का अंदाज देख लीजिए। हालांकि उम्मत को तो बताया भी गया था कु अनफुसकुम वाहलीकुम नारा, लेकिन ये फिर बेवकूफ अहमद जहन्नुम के गड़े में गिरने वाले बन गए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत से कहेंगे या अल्लाह उम्मती, अल्लाह मेरे उम्मती थे ना, इनको निकाल ले। लप भर के फिर निकाल लिया जाएगा, फिर तीसरी दफा सजदा करेंगे और फरमाएंगे या अल्लाह उम्मती, क्या मुझे और आपको इतनी मोहब्बत है? क्या हमें इतनी अकीदत है? क्या हम शिफात के हकदार होने के लिए अमल कर रहे हैं? अल्लाह हमारी मदद फरमा, अल्लाह हमें अपनी और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गहरी मोहब्बत, अकीदत, अदब, एहतराम अता फरमा, और अल्लाह हमें खुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजे समझने और निभाने की तौफीक अता फरमा।
اللهم آنس وحشتي قبري، اللهم آنس وحشتي حشري، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس. یہاں پر نفس لوامہ کا تذکرہ کیا گیا. نفس تین قسم کے ہیں، ایک نفس امارہ جو برائی اور گناہ کا حکم دیتا ہے. وہ جو شیطان نے کہا تھا نا، میں ان کے آگے پیچھے سے ان کو دائیں بائیں سے حملہ کروں گا، اپنے چیلے جانٹے لاؤں گا، اپنے سوار پیدل لاؤں گا، امیدیں آرزوئیں دلاؤں گا اور ان کو حکم دوں گا، ولا آمرنہم، تو یہ اس کی بات کو مانتے ہیں، رحمان کے نہیں شیطان کی بندگی مانتا ہے وہ نفس جو برائی کا حکم دیتا ہے. دوسرا نفس نفس لوامہ ہے جو ملامت کرتا ہے ایک انسان کو، جب اس سے کوئی حرام، اس سے کوئی گناہ کا کام ہوتا ہے، کوئی نیکی میں سستی کو تائی ہوتی ہے، یہ کانشنس ہے، یہ ضمیر ہے. اور پھر تیسرا نفس نفس مطمئنہ ہے، جو مطمئن ہے اللہ کے احکامات پر، اللہ کے احکامات پر مطمئن، راضی برضا، اللہ کی طرف سے آنے والی تکلیفوں میں مطمئن، پرسکون، راضی برضا رہ کے صبر، شکر، اطاعت اور بندگی کرتا ہے، اس کو کہا جائے گا اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف پلٹ جا، جنت میں داخل ہو جا، اپنے اللہ کے بندوں میں داخل ہو جا. اللہ ہمیں نفس مطمئنہ عطا فرما دے. کیا انسان یہ سمجھ رہے کہ ہم نے اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کر سکیں گے؟ کیوں نہیں، ہم تو اس کی انگلیوں کے پور پور تک ٹھیک بنانے پر قادر ہیں. مگر انسان چاہتا ہے کہ بدمعالیاں کرے، پوچھتا ہے آخر کب آنا ہے وہ قیامت کا دن، جب دیدے پتھرا جائیں گے، چاند بے نور ہو جائے گا، چاند اور سورج ملا دیے جائیں گے، اس وقت انسان کہے گا کہاں بھاگ کر جاؤں؟ ہرگز نہیں، وہاں کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی. اس روز تیرے رب ہی کے سامنے جا کر ٹھہرنا ہوگا. اس روز انسان کو اپنا سب اگلا پچھلا کیا دھرا بتا دیا جائے گا، بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو جانتا ہے کہ وہ کتنی معذرتیں کرتا ہے. اس وحی کو جلدی جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دو. ابھی سرائے سم پر جب وحی آتی تھی نا، تو آپ صادق الامین، آپ کو یہ فکر ہوتی تھی کہ کہیں مجھے کچھ بھول نہ جائے. پوری امانت سے پہنچانے کے شوق میں آپ جلدی جلدی پڑھتے تھے. تو وہ جو پیچھے بھی ادب سکھایا گیا نا، رتل القرآن ترتیلا، وہ یہاں پر بھی رائج رہا. اللہ نے فرمایا کہ اس کو تیزی سے نہ پڑھو. حالانکہ آپ دیکھیں کہ آپ اہل زبان تھے، عربی آپ کی مادری زبان تھی، آپ کو قرآن کا حفظ تھا، اور آپ کتنے اچھے انٹینشن اور مقصد سے پڑھتے تھے، پھر بھی آپ کو جلدی اور تیزی سے قرآن پڑھنے سے منع کر دیا گیا. اسے پڑھوا دینا بھی ہمارے ذمے، لہٰذا جب ہم پڑھ رہے ہیں اس وقت تم اس کی قرآت کو غور سے سنو، پھر اس کا مطلب سمجھا دینا بھی ہمارے ذمے. مطلب کیسے سمجھایا جاتا تھا؟ وحی خفی، وحی غیر مطلوع کے ذریعے، جو ہم تک حدیث اور سنت کے ذریعے سے پہنچی. ہرگز نہیں، اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز دنیا سے محبت رکھتے ہو، آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. اس روز کو چہرے تر و تازہ ہوں گے، کون سے؟ اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے. صحابہ اکرام نے اس آیت کو سننے کے بعد پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم واقعی اپنے رب کو دیکھیں گے؟ تو آپ نے تشبیہ سے بات سمجھائی. آپ نے فرمایا کہ دیکھو، جب آسمان پر رات کو چودھویں کا چاند نکلتا ہے تو اس کو دیکھنے میں تمہیں کوئی تردد ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں. تو آپ نے فرمایا بس ایسے ہی جنتی اپنے رب کو بھی دیکھیں گے. اور ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب اللہ جنتیوں کو ان کی ساری نعمتیں اور انعامات دے دے گا، پھر ان سے مخاطب ہو کر پوچھے گا اب تمہیں کچھ اور چاہیے؟ تو جنتی کہیں گے دنیا میں بھی بڑے شکر گزار ہو کے رہتے تھے نا، اور اب تو نعمتیں اتنی مل گئی ہیں. وہ کہیں گے اللہ، کیا تو نے ہمیں سب کچھ دے نہیں دیا؟ کیا تو نے ہمیں اتنی نعمتوں سے مالا مال کر نہیں دیا؟ پھر حدیث میں آتا ہے کہ اللہ ان کو دو نعمتیں دے گا جو ان کو جنت کی تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب ہوں گی. ایک تو یہ کہ اللہ پردہ ہٹائے گا اور ان کو اپنا دید اور نظارہ دے گا، اور دوسرا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ ان کو مخاطب ہو کر کہہ دے گا جاؤ، میں تم سے راضی ہوں، اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. یہ وہ دو انعامات ہیں. اور ہمیں حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ کچھ کچھ نصیب ایسے ہیں جن کو ایک دن میں پانچ دفعہ اللہ کا نظارہ ملے گا، کچھ ہے جن کو ایک ہی دفعہ ملے گا، اور کچھ ہے جن کو جنت میں صرف ایک ہی دفعہ نظارہ دیا جائے گا. کچھ چہرے اداس ہوں گے،
समझ रहे होंगे कि उनके साथ कमर तोड़ बर्ताव होने वाला है। दुनिया में नहीं ना फिक्र थी, अब पता चल रहा है। हरगिज नहीं, जब जान हलक तक पहुंच जाएगी और कहा जाएगा कि है कोई झाड़ फूंक करने वाला, आदमी समझ लेगा दुनिया से जुदाई का वक्त है, पिंडली से पिंडली जुड़ जाएगी, वो दिन होगा तेरे रब की तरफ रवानगी का। लेकिन रवानगी से पहले दुनिया में क्या करता रहा, उसने सच ना माना। कौन सा सच? कुरान और हदीस के सच्चे अहकामात को नहीं माना, ना नमाज पढ़ी, बल्कि झुटलाया, पलट गया, अकड़ता हुआ अपने घर वालों की तरफ चल दिया। ये रविश तेरे लिए सजावार है, तुझी को जेब देती है। हाँ, ये रविश तेरे लिए सजावार है और तुझी को जेब देती है। क्या इंसान ने यह समझ रखा था कि यूं ही मोमल छोड़ दिया जाएगा? क्या वो एक हकीर से पानी का नुतफा नहीं था जो रहमे मादर में टपकाया जाता है, फिर वो एक लोथड़ा बना, फिर अल्लाह ने उसका जिस्म बनाया, उसके आजाद दुरुस्त किए, फिर उसे मर्द और औरत की दो किस्में बनाई। क्या वो इस पर कादिर नहीं है कि मरने वालों को फिर जिंदा कर दे? इस आयत पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह कयामत की आयत नंबर 40 पर आप जवाब देते थे, सुभानका वबला, के पाक है तू और अल्लाह तू इस पर कादिर है कि तू मुर्दों को जिंदा करे। सूरा अद्दहर मक्की सूरत, दो रकुआत, 31 आयात, तरतीब के एतबार से 76 नंबर पर आने वाली सूरत का नाम पहली आयत में अद्दहर, इसलिए इसका नाम सूरा दहर। इसको सूरा अल अबरार और सूरा इंसान भी कहा गया है और ये मक्का के इब्तदाई दौर में नाजिल होने वाली सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इंसान पर लामतनाही जमाने का एक वक्त ऐसा भी गुजरा है जब वो कोई काबिले जिक्र चीज नहीं था? ये कौन सा वक्त है? अल्लाह सुबहाना ताला ने कायनात को तख्लीक करने से पहले जब तमाम इंसान जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक पैदा किए जाकर पैदा करके क्या दुनिया में भेजे जाने थे, उन सबको तख्लीक किया था, अपने सामने हाजिर किया और हाजिर करने के बाद सबसे अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला वादा इलस्त का मामला रूनुमा हुआ था। उसके बाद इंसानों की पहली मौत, इस पहली मौत से लेकर वो दुनिया में आने का वक्त, उस पहली मौत के बाद इंसान कुछ भी नहीं था, ना कोई उसकी एंटिटी, ना कोई शनाख्त, ना उसकी प्रेजेंस, ना उसकी कोई कब्र, ना उसकी कोई घर, ना रिश्ता, कुछ भी नहीं था उस टोटल पीरियड का कि जब इंसान कोई काबिले चीज, मजकूर चीज नहीं था। उसके बाद ये फैसला किया गया कि अल्लाह के हुक्म से कब, कहां, किस घर में, फिर रहमे मादर में उसका नुतफा और फिर उसके बाद वजाए हमल से भेजा गया। तो उस तख्लीक और पहली मौत के बाद जो पहली जिंदगी देकर दुनिया में भेजा गया था, ये उस पीरियड का तस्करा है। और वैसे भी पीछे मैं वजाहत कर चुकी हूं ना कि कयामत के दिन लोग कहेंगे अल्लाह तूने हमें वाकई दो जिंदगियां और दो मौतें दे दी, हमने इंसान को एक मखलूक नुतफे से पैदा किया, क्यों पैदा किया? ताकि हम उसका इम्तिहान लें। और इम्तिहान के लिए क्या किया? इस गर्ज के हमने उसे सुनने और देखने वाला बनाया है और हमने उसे रास्ता भी दिखाया। और फिर इम्तिहान में क्या देखते हैं? इम्मा शाकिरन औ इम्मा कफूरा। इम्तिहान गाह में अल्लाह ने आंखें, कान, दिल दिए, रास्ता दिखाया, सब कुछ बताया, जन्नत का रास्ता ऊपर वाला दिखाया, जहन्नुम का गड़ा भी दिखाया। और ये सब कुछ दिखाने के बाद अल्लाह देखना क्या चाहता था? कि वो शुक्रगुजार बनता है या नशुक्री करता है। अल्लाहुम्मा जहलनी सबूरं व जालनी शकूरा रब्बी आईनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादते। कुफर करने वालों के लिए हमने जंजीरें, तौक और भड़कती हुई आग मुहैया कर रखी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। नेक लोगों के लिए इन्नल अब्रार, वसी पैमाने पर एक्सटेंसिव वाइड स्प्रेड नेकियां करने वालों के लिए जन्नत में शराब के सागर पिएंगे जिसमें आबे कफूर की अमेजिश होगी, फ्लेवर ड्रिंक्स, एक बहता हुआ चश्मा है जिसके साथ पानी, जिसके पानी के साथ अल्लाह के बंदे शराब पियेंगे और जहां चाहेंगे बसहूलत उसकी शाखें निकाल लेंगे। ये वो लोग थे जो दुनिया में अपनी नजरें पूरी करते थे। जन्नतियों की सिर्फ बताई जा रही है कि वो अपनी नजरें पूरी करते थे। गोया नजर मानना शरई तौर पर जायज है। नजर किसको कहते हैं? कि जब कोई शख्स को कोई हाजत है, कोई जरूरत है, कोई तमन्ना है, तो वो अल्लाह सुबहाना ताला से ये वादा कर लेता है कि मेरी हाजत, मेरी ये जरूरत, तमन्ना तो पूरी करेगा, तो मैं फलां इबादत, सदका, खैरात, नमाज, उमरा, हज, कोई ऐसी चीज करूंगी। तो ये नजर है। पहली बात तो नजर के हवाले से देख लीजिए कि नजर मानना जायज है और नजर सिर्फ अल्लाह ही की मानी जाएगी। गैर अल्लाह की नजर मानने का तसव्वुर शिर्क है। और दूसरी बात है कि नजर जो है जब मान ली
जाती है तो ये वादा है, इसको पूरा करना मोमिन मुस्लिम के लिए अल्लाह के वादे को पूरा करना जरूरी है। और नामुमकिनात और नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल चीजों की नजर मानना पसंदीदा नहीं। मसलन एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके और एक खातून को देखा कि वो धूप में खड़ी है और भूखी प्यासी खड़ी है, तो पूछा गया कि इसने नजर मानी थी कि जब मेरी फला हाजत पूरी हो जाएगी तो मैं रोजा भी रखूंगी, न खाऊंगी न पीऊंगी और मैं धूप में खड़ी रहूंगी। तो आपने फरमाया किसे कहो कि रोजा तो रखे लेकिन छांव में खड़ी हो। फिर पता चला कि एक शख्स ने यह नजर मानी है कि वो नंगे पांव नंगे सर चल के हज करने के लिए जाएगा, तो आपने फरमाया उसे कहो कि जूता भी पहने सवारी पे जाए लेकिन हज की मन्नत पूरी करे। और वैसे हदीस में यह आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नजर जो है ना वो बखील आदमी से माल निकलवाने का बहुत अच्छा तरीका है, यानी इतना बखील है ना कि इसने आखिरत के लिए और जन्नत के हसूल के लिए तो निकालना नहीं था, कोई दुनिया की गरज इसकी जब अड़ गई है ना और दुनिया की कोई चीज पे इसकी सुई अटक गई है ना तो बस उसके लिए चाहता है, तो चलो किसी गरीब का भला हो जाएगा। तो बखील आदमी से माल निकालने का बहुत अच्छा तरीका है। बहरहाल नजर के हवाले से मैं एक चीज जो दिल में महसूस करती हूँ कि जब नजर मान लेना तो ये हमारी ना बंदगी के लायक नहीं है कि हम अल्लाह से शर्तें लगा के काम करें, अल्लाह मेरा फलां काम करेगा ना तो फिर मैं 10 नफल पढ़ूंगी फिर मैं रोजा रखूंगी। तो बेहतर ये है कि जब नजर माने तो उसको उस चीज और हाजत के पूरे होने से पहले अदा कर दिया जाए, बाकी अल्लाह पे छोड़ दिया जाए। और वैसे हमें हदीस से पता चलता है कि अगर कुछ फौज शुद्गान ने नजरें मानी थी तो उनके वारिसों को उसको पूरा कर लेना चाहिए। एक शख्स ने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तस्करा किया कि मेरी वालदा ने रोजा रखने की नीयत नजर मानी थी, तो आपने फरमाया कि अगर तेरी माँ के ऊपर कुछ कर्ज वाजिबुल अदा होता तो उसकी वफात के बाद अदा करता, उसने कहा हाँ, तो आपने फरमाया कि फिर तू उसको अदा कर दे। तो जन्नती वो होते हैं जो अपनी नजरें पूरी करते हैं और उस दिन से डरते हैं कि जिसकी आफत हर तरफ फैल गई है और अल्लाह की मोहब्बत में मस्कीन यतीम और कैदी को खाना खिलाते हैं और उनसे कहते हैं हम तुम्हें सिर्फ इसलिए अल्लाह की खातिर खिलाते हैं और तुमसे हम कोई बदला नहीं चाहते ना शुक्रिया, हमें तो अपने रब के उस दिन के अजाब का डर है जो सख्त मुसीबत का इंतहाई तवील दिन है, बस अल्लाह ताला उन्हें उस दिन के शर से बचा लेगा, जो डरता है ना उसको अल्लाह बचा लेगा और उन्हें ताजगी और जरूर बख्शेगा और उनके सबर के बदले में उन्हें जन्नत और रेशमी लिबास अता करेगा। रेशमी लिबास पहन के वो क्या करेंगे अपने घरों में, नहीं वो ऊंची मस्जिदों पर तकिए लगा के शहजादियां बन के बैठेंगी, उन्हें धूप की गर्मी भी नहीं सताएगी और क्या वला जम हरीरा, याद रखिएगा जहन्नुम में ठंडे और ठिर का पाला भी है। जम हरीरा वो जगह है जहां पे सख्त सर्दी का अजाब, जन्नत की छांव उन पर झुकी होगी साया कर रही होगी और उसके फल हर वक्त उनके बस में होंगे, जिस तरह चाहेंगे उन्हें तोड़ लेंगे और उनके आगे चांदी के बर्तन शीशे के प्याले गर्दिश कराए जा रहे होंगे, शीशे भी वो जो चांदी के किस्म के। अरे हम दुनिया में चांदी के वरक बना लेते हैं कूट कूट के इतने बारीक करके, तो अल्लाह के लिए चांदी का शीशा बनाना कौन सा मुश्किल है। उनको मुंतजमीन जन्नत ने ठीक अंदाजे के मुताबिक भरा होगा और वहां ऐसी शराब के जाम पिलाए जाएंगे जिसमें सूंट की आमेजिश होगी। ये जन्नत का एक चश्मा है जिसे सबील कहा जाता है। उनकी खिदमत के लिए ऐसे लड़के दौड़ते फिरते होंगे जो हमेशा रहेंगे। जन्नत में ना सर्वेंट क्राइसिस भी कोई नहीं होगा, यहाँ पे दुनिया में हमें सर्वेंट्स मिलते नहीं है, अगर मिलते हैं तो थोड़ी देर के बाद भाग जाते हैं, अगर टिकते हैं तो उनको काम नहीं आता, काम सिखाते हैं तो काम सीखने सीखने तक वो दूसरी मुलाजमत पकड़ लेते हैं और अगर हमारे पास सीखते हैं तो काम सीखने सीखने तक वो बूढ़े हो जाते हैं या कुंदजैन हो जाते हैं। कुछ भी ऐसा नहीं, यंग होंगे नौजवान होंगे और हमेशा रहेंगे और खूबसूरत होंगे। असल में ये मुश्रिकीन के नाबालिग बच्चे हैं जो इस्लाम कबूल नहीं किया था, बलूग से पहले उनका मुआवजा नहीं था, इसलिए उनको इनकी शक्ल में जन्नत में दाखिल किया गया। तुम इन्हें देखो तो समझो कि मोती हैं जो बिखेर दिए गए, वह जिधर भी तुम निगाह डालोगे नेमतें ही नेमतें और बड़ी सल्तनत का सरो सामान नजर आएगा। उनके ऊपर बारीक रेशम के सब्ज लिबास, अतलस दीबा के कपड़े, अल्लाह ने तो फैब्रिक्स नाम कलर डिजाइन सब कुछ बना दिया। उनको चांदी के कंगन कहां तक जहां तक उनके जेवरा उनका पानी वजू का पहुंचा होगा और उनका रब उनको निहायत पाकीजा शराब लाएगा। ये है तुम्हारी जजा और तुम्हारी कारगुजारी काबिले कदर ठहरी।
हमने तुम पर कुरान थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया है, लिहाजा तुम अपने रब के हुक्म पर सबर करो और इनमें से किसी बदअमल या मुनकरे हक की बात ना मानो। अपने रब का नाम सुबह शाम याद करो, रात को भी उसके हजूर सजदा रेज हो और रात के तवील औकात में उसकी तस्बीह करो। ये लोग तो जल्दी हासिल होने वाली चीज दुनिया से मोहब्बत रखते हैं और आगे जो भारी दिन आने वाला है उसे नजरअंदाजी कर देते हैं। हम ही ने इनको पैदा किया है और उनके जोड़ बंद मजबूत किए हैं और जब हम चाहेंगे इनकी शक्लों को बदल के रख देंगे। ये एक नसीहत है, अब जिसका जी चाहे इसको, जन्नत को पढ़ने के बाद किसका जी नहीं चाहेगा, सभी टेम्प्ट हो जाते हैं ना। अब जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ जाने का रास्ता इख्तियार कर ले और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। अल्लाहुम्मा इहदिना सिरातल मुस्तकीम। यकीनन अल्लाह बड़ा अलीम और हकीम है, अपनी रहमत में जिसको चाहता है दाखिल करता है और जालिमों के लिए उसने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। अल्लाह अपनी रहमतों से ढांप ले। रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा रहमतिका अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी मिन तरफता ऐनिन व असलिहली शानी कुल्लहु ला इलाहा इल्ला अंता। सूरह अल मुरसलात मक्की सूरत है, दो रकुआत, 50 आयात, तरतीब के एतबार से 77th नंबर पर। पहली आयत का लफ्ज है, इब्तदाई मदनी दौर में नाजिल, मक्की दौर में नाजिल हुई है और मगरिब की नमाज में पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। अल्लाह ने हवाओं की कसम खाई है, हवाओं की कसम खाकर इन नमातू अदून अला वाके कि वो कयामत के दिन का अजाब जो तस्करा किया गया वो वाक्य होने वाला है, और हवाओं की सिफात दिखाकर मुझे और आपको सूरह ज़ारियात की तरह हवाओं का तरीका अपनाने का पैगाम दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कसम है हवाओं की जो पे दर पे कंसेक्यूटिवली बगैर किसी गैप के, पॉज के, कंटिन्यूसली आती हैं, तूफानी रफ्तार से चलती हैं, बड़ी सुबक रफ्तारी है, कोई सुस्ती नहीं है, कोई कायली नहीं है। बादलों को फैलाती हैं, उनको पहाड़ के जुदा करती हैं, दिलों में खुदा की याद डालती हैं उजर के तौर पर या डरावे के तौर पर। क्यों? जिस चीज का तुमसे वादा किया जा रहा है वो जरूर होके होने वाली। मुझे और आपको एक दफा फिर सूरह ज़ारियात की तरह कहा जा रहा है, अपने इलाके में क्या बन जाओ, क़यामत का दिन आने वाला है, इसलिए क्या करो, हवाएं बन जाओ, बदलियां बन जाओ। हवाएं बन के कुरान और हदीस की तालीमात का इत्र जो है उससे अपने माशे को मुअत्तर कर दो, अपने माशे की गंदगियां कसाफतें दूर कर दो। जल्दी जल्दी से काम करो, सुबुक रफ्तारी से काम करो, सुस्ती और काहिली न करो, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करो, ताकि तुम्हारे माशे के लोग उस वाक्य होने वाले अजाब से बच जाए। वो वाक्य होने वाला अजाब कब आएगा? जब सितारे मान पड़ जाएंगे, आसमान फाड़ दिया जाएगा, पहाड़ धुनक दिए जाएंगे, रसूलों की हाजिरी का वक्त आ जाएगा। किस रोज के लिए ये काम उठाया गया? फैसले के रोज के लिए। तुम में क्या खबर वो फैसले का दिन क्या है? तबाही है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। अल्लाह हमें इनमें ना बनाना। क्या हमने अगलों को हलाक नहीं किया, फिर उन्हीं के पीछे बाद वालों को चलता किया? मुजरिमों के साथ तो हम ऐसा ही करते हैं। तबाही है उस दिन जुटलाने वालों के लिए। क्या हमने एक हकीर पानी से तुम्हें पैदा नहीं किया और एक मुकर्रा मुद्दत तक उसे महफूज जगह ठहराए रखा? तो देखो हम इस पर कादिर थे, बस हम बहुत अच्छी कुदरत रखने वाले हैं। तबाही है उस रोज जुटलाने वालों के लिए। क्या हमने जमीन को समेटने रखने वाली नहीं बनाया, जिंदों के लिए भी मुर्दों के लिए भी, इसमें बुलंद उबाला पहाड़ जमाए और तुम्हें मीठा पानी पिलाया? तबाही है उस रोज जुटलाने वालों के लिए। चलो जुटलाते थे ना कयामत को, मुलाकात को, हिसाब किताब को, चलो अब उसी चीज की तरफ जिसे तुम जुटलाते थे, चलो उस साये की तरफ जो तीन शाखों वाला है, ना ठंडक पहुंचाने वाला, ना आग की लपट से बचाने वाला। वो आग महल जैसी बड़ी बड़ी चिंगारियां फेंकेगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। गोया के वो जर्द ऊंट हैं। तबाही है उस रोज जुटलाने वालों के लिए। ये वो दिन है जिसमें ना वो कुछ बोलेंगे, ना मौका दिया जाएगा, ना कोई उजर पेश करेंगे। तबाही है उस रोज जुटलाने वालों के लिए। ये फैसले का दिन है। हमने तुम्हें और तुमसे पहले गुजरे हुए लोगों को जमा कर दिया। आप अगर कोई चाल तुम चल सकते हो तो मेरे मुकाबले में चल देखो। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए।
मुत्तकी लोग। अल्लाहुम आती नफ्सी तक्वाहा। आज सायों में है, चश्मों में है, और जो फल वो चाहेंगे उनके लिए हाजिर है। खाओ पियो मजे से अपने आमाल के सिले में जो तुम करते थे। हम नेक लोगों को ऐसी ही जजा देते हैं, तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए। खा लो, मजे कर लो थोड़े दिन, हकीकत में तो तुम लोग मुजरिम हो। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए। जब उनसे कहा जाता था अल्लाह के आगे झुको तो झुकते नहीं। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए। अब इस कुरान के बाद और कौन सा कलाम ऐसा हो सकता है कि जिस पर ये ईमान ले आए? जवाब दें, आमन्ना बिही। रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन नार। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।